सीरीज. First, I would like to because it's our tradition. So before I would like to start this session, I would like to call upon Dr. Kalpana Yadav for Mangala Charan. Dr. Kalpana Yadav. म्यूट है, बता दीजिए। ना मैम, अनम्यूट कीजिए। या कुंदे तो तुषार हार धवला, या शुभ वस्त्रावृता, या वीणा वरदंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्माच्युत भगवती निशेष जाड्यापहा, शुक्लां ब्रह्म विचार अभयदा, जाड्यांधकारापहा, हस्ते स्फाटिक वंदेतां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धि प्रदां शारदां, बुद्धि प्रदां शारदां. Thank you, Dr. Kalpana. Now I bid a very warm welcome to all the renowned speaker and dignitaries who took out their valuable time and joined us today to be a part of this Saturday seminar lecture series. And I really assure that this seminar will be productive and worth your precious time. On that note, let me introduce our eminent scholars. I would like to call upon our HOD to welcome for his welcome address. Let me introduce our eminent scholars first. First, I would like to introduce Professor C.D. Sebastian, sir, who has kindly agreed to preside over the session. Professor Sebastian is professor of philosophy in the Department of Humanities and Social Sciences, IIT Bombay, and he's an established Indian Buddhist scholar and has expertise in philosophy, theology, and religious studies. He has published around 120 journal articles and chapters in books, and he has also authored five monographs. Sir has also received IIT Bombay Excellence in Teaching Award in 2014, 16, and 18. I welcome you, sir, in this Saturday seminar lecture. Thank you for joining us today. And next, I would like to introduce our guest of honor, Professor, a very eminent scholar, Professor H.S. Prasad, sir, former professor and head at the Department of Philosophy, Delhi University. Sir has expertise in Indian philosophy, Buddhist philosophy, and in that he has ex he has expertise in epistemology, philosophy of language, and sir has authored seven books and many are under preparation, still under preparation. And sir has also published more than 30 research articles in national and international level of journals. And sir has received that very prestigious fellowship, that fellowship, German fellowship, and
He has been visiting professor at Mangala Vihar in Singapore also. So I welcome you, sir, for joining us in today's seminar. And now I would like to introduce the speaker of the day, Dr. Prithvisur Tripathi, sir, who is the principal of KPM Government Degree College, Aurai Bhadohi. Sir has published more than 20 research articles in well-reputed journal, and he has also authored 4 monographs, and he is about to publish Sakar Siddhi Shastra of Gyan Srimitra Nibandhavali in Hindi, and he has also published Tattva Bindu of Vachaspati Mishra in Hindi. And I welcome you, sir, in this lecture series. And without consuming any time, I would like to call upon our head of the department, Professor Anand Mishra, sir, to welcome all the dignitaries in and participant in this lecture series. Sir, please. Thank you, Honorable Chairperson Professor C.D. Sebastian, guest of honor Professor H.S. Prasad, sir, our learned speaker, Professor Brijkishore Tripathi ji, convener of the seminar, Dr. Priyanka ji, Kalpana ji, Neeti ji, our colleagues, students, and scholars connected to the Saturday seminar. I, on behalf of the department, welcome you in this Saturday seminar. Friends, our seminar today is on Gyan Sri Mitra. It can be said that the climax of Buddhist thought is found in Gyan Sri Mitra. But it is really unfortunate that the vast writing of Gyan Sri Mitra is still lying unexplored. However, we have some hope here. Our friend Dr. Prithvisur Tripathi ji, he is a devoted scholar of Buddhism, and he has devoted his life for unfolding the great treasure of Buddhism, particularly of post-Dharmakirti era. He has already translated Hetu Bindu Tika, which has been published from Sampurnanand Sanskrit University. He has translated Tattva Bindu of Vachaspati Mishra. Now he is going to publish the translation of Sakar Siddhi and other works of Gyan Sri Mitra. And very soon the volume would be published from Sampurnanand Sanskrit Vishwavidyalaya. Friends, he belongs to the great tradition of Buddhist scholars of Kashi, you can say, beginning from Rahul Sankrityan. We believe that Rahul Sankrityan belongs to Kashi. That's why I am taking his name. Rahul Sankrityan, Narendra Dev, then Swami Yogendranand, Jagannath Upadhyay, Ram Sankar Tripathi. Actually, he belongs to that great tradition. And he is devoted to the works of Gyan Sri Mitra. In fact, a few years back, I visited to Gujarat
in the area of Kutch. And there I found so many hoardings. And it was written there, Kutch nahi dekha to kuch nahi dekha. Same can be said about Gyan Sri Mitra. If one has not, in fact, gone through the verse of Gyan Sri Mitra, one cannot say that he has any idea about Buddhist idealism or Buddhist logic or epistemology. So I welcome Braj Kishore Tripathi ji. He is Anyatam Sissa Pasna Dwivedi ji, a scholar of Braj Kishore ji, scholar of Vyakaran as well as various darshans. And he is such type of pundits who are, in fact, Kasi is famous for such pundits, and he is entirely devoted to the for the cause of knowledge. I salute him and I welcome him in this seminar. I also welcome Professor C. D. Sebastian ji. In fact, Professor C.D. Sebastian and Professor S.S. Prasad both belong to our own department. In fact, this department is there. So I welcome Professor C.D. Sebastian as well as Professor S.S. Prasad in their own departments. Both of these scholars are renowned scholars of Buddhism. Professor Prasad has already done monumental work on time. I think Braj Kishore Tripathi's present lecture, that is on Chitradvait, would be very interesting for him also. Why? Because Professor Prasad has worked on time, and I think the Buddhist view of space could be understood only by understanding the philosophy of Chitradvaita of Gyan Sri Mitra. So for me, Chitradvaita includes the word Advaita, and then Gyan Sri Mitra also talks about Advaita Bindu. That's why I am very much enchanted with the work of Gyan Sri Mitra. I once again welcome Professor Braj Kishore Tripathi ji, Harishankar Prasad ji, and C.D. Sebastian, the renowned great scholars in our Saturday seminar. I also extend warm welcome to Professor Krishnaiya sir, Professor G.P. Das ji, Professor D.N. Tiwari sir, and other great scholars who are connected to the seminar. I also welcome our colleagues, students, and all other friends who are connected to the seminar. All of you are most welcome. Thank you, Priyanka ji. Thank you. Thank you so much, sir. Now I would like to... I request our speaker, Dr. Braj Kishore Tripathi, sir, to enlighten us on this wonderful topic. So please, sir, kindly. Unmute कीजिए Braj Kishore ji. You have to unmute yourself. Sir, please unmute your. आवाज नहीं आ रही है Braj Kishore ji. Unmute कीजिए. हाँ अब आ रही है. हाँ आ गई. हेलो आ गई अब. जीयान मुनिंद्र सुर सेवित पाद पद्म साकार रूप मौधार्य निराकृतिर्यः
अंतःस्फुरन्नपि घटादितया प्रसिद्ध विद्योतते विगतमाय बपुश्चिदात्मा विधूत कल्पना जाल गंभीरोदार मूर्तये नमः श्री रामचंद्राय समंत स्फरणत्तुषे। साहित्ये सरसे स्वभाव भरिते पाणिनिपज्ञे तथा न्याये काणभुजे विशेष महिते शास्त्रे गतिश्चाचला बौद्धे बुद्धिमतां परीक्षणयुते येषां गुरुणां त्रिधा तान् श्री पारसनाथ नाम विदुषो वंदे द्विवेदान् अहम्। चित्राकार चितौ विभान्ति बहो नीलादयो बाधिता जेते संति अनुभूति रूप सुलभा प्रत्यक प्रकाशा स्वयं संतश्चाथ चितो न भिन्न गतयः ग्राह्येतरा भावकाः चित्राकार विदाश्रयी विजयताम अद्वैतवादस्त्वयम्। इस शनिवार की सेमिनार श्रृंखला में मुझे भी प्रतिभाग करने के लिए उपस्थापित करने के लिए सर्वप्रथम मैं प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ फिलॉसफी BHU के प्रोफेसर आनंद मिश्र जी का अत्यंत आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझे ऐसे ऐसे विद्वानों के सम्मुख उपस्थित होने का सुअवसर प्रदान किया है जिनसे मैं कुछ प्रेरणा प्राप्त करके अपने ज्ञान को और अपनी जानकारी को और बढ़ाने में शायद कुछ और अपने प्रयास को तेज करूंगा। इसके बाद गेस्ट ऑफ ऑनर प्रोफेसर HS प्रसाद का और इसके बाद सेबेस्टियन सर और कन्वीनर प्रियंका जी, मुझे मिश्र सर का यह एक निर्देश और आदेश प्राप्त हुआ था कि आप जिस पर कार्य कर रहे हैं ज्ञानश्री का एक परिचयात्मक स्वरूप प्रस्तुत करिए, तो हम जब मैं विद्यार्थी था PhD करने के पश्चात मुझे डिलीट करने का मन हुआ तो हमारे गुरुकल्प प्रोफेसर लक्ष्मी नारायण मिश्र जो पाली विभाग के विभाग अध्यक्ष हुआ करते थे संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय में, मैंने उनसे परामर्श किया कि गुरुजी मैं कुछ करना चाहता हूँ। तो कहे क्या करना चाहते हो? मैंने कहा मैं डिलीट करना चाहता हूँ। तो कहे अच्छा किस पर डिलीट करना चाहते हो? मैंने कहा मैं बौद्ध दर्शन पर डिलीट करना चाहता हूँ। तो कहे बेटा अगर तुम्हारे गुरुजी चाहें तो इस पर कुछ काम हो सकता है और यह एक बहुत अच्छी बात होगी। और उन्होंने आशीर्वाद स्वरूप मुझे अपनी ज्ञानश्री की पुस्तक, स्वयं की अपनी पुस्तक मुझे प्रदान किया और कहे कि लो इसको ले लो, अगर तुम्हें दूसरी पुस्तक कहीं बाजार में उपलब्ध हो जाए तो मेरी लौटा देना। और आज भी वह पुस्तक मेरे पास है। मैं आप सब गुरुकल्प महापुरुषों के समक्ष आज मैं उनका पुण्य स्मरण कर रहा हूँ कि उन्हीं के एक मार्गदर्शन से मुझे आप लोगों के साथ उपस्थित होने का अवसर मिला है, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात। तो फिर मैंने गुरुजी से देखा, गुरुजी के पास अपने ले गए। मेरे गुरुजी तो वेदांत विभाग के विभागाध्यक्ष थे और बौद्ध दर्शन में भी उनकी गति थी। उन्होंने कहा ये तो ग्रंथ बहुत कठिन है, और मैंने भी पढ़ा तो दर्शन के जो दो ग्रंथ हैं उनमें से जो खंडन खंड खाद्य का की जो भाषा है वही भाषा ज्ञानश्री मित्र निबंधावली की है, और व्याकरण में जो नागेश भट्ट की का जो ग्रंथ लघु शब्देन्दु शेखर है
वही भाषा इसकी है। इसकी भाषा विषय के साथ साथ इसकी भाषा बहुत डराती है। खैर, आप सब लोगों के आशीर्वाद से, गुरु जी की कृपा से मैंने कुछ प्रयास किया, डीलिट की उपाधि ले ली, लेकिन उसका जो एक मुख्य पोर्शन था साकार सिद्धि शास्त्र, वो साकार सिद्धि शास्त्र में मेरी गति नहीं हो पा रही थी, प्रवेश नहीं हो पा रहा था। लेकिन ज्ञान श्री मित्र निबंधावली के प्रकाशक जो अनंत लाल ठक्कुर जी हैं, उनकी जो भूमिका है, उस भूमिका के माध्यम से प्रयास करना चाहता था, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पा रहा था। मुझे पीएचडी डीलिट की डिग्री तो मिल गई, फिर इसके पश्चात एक मुझे अभी भी प्रोफेसर हरिशंकर सिंह जी, जिनका कि उन्मिलन में चित्ताद्वैत प्रकाश पर उनका लेख छपा है, उन्होंने उसका हिंदी किया है, और मेरे भी सभी अध्यायों के अनुवाद प्रकाशित हुए हैं, यद्यपि वो अंतिम नहीं है, क्योंकि अभी भी जब मैं उसमें पढ़ता हूं तो कहीं पर कुछ संशोधन मुझे प्राप्त होता है, मैं करता हूं। तो उन्होंने कहा कि अगर आप इस पर काम करेंगे तो मैं आपकी सहायता कर सकता हूं। उन्होंने, मैं काम करता गया, वो सिद्धांत से जोड़ते गए, और उन्होंने इस साकार सिद्धि शास्त्र के जो मुख्य विषय हैं उनको उन्होंने पंडित जगन्नाथ मिश्र से पढ़ा था, तो उसको करें। परंतु उनके साथ मेरा थोड़ा सा मतैक्य होना कम हो गया, क्योंकि वह भाषा में जो व्याकरण की जो दिशा है और व्याकरण के अनुसार जो शब्दों का अर्थ होना चाहिए, उस अर्थ से समझौता करने को तैयार नहीं थे, कहते थे सिद्धांत हानि होती थी। मैंने कहा कि सिद्धांत हानि की हम रक्षा और भाषा की रक्षा करते हुए अगर एक रूप दें तो इसको, यह बेहतर होगा समाज के लिए, विद्वानों के लिए। उन्होंने कहा कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते। बहरहाल उन्होंने भी प्रयास किया और मैंने भी पुनः चित्राद्वैत प्रकाश पर अपना हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया। तो यह एक इस कार्य में जो मेरा प्रवेश हुआ, उस प्रवेश की लिए मैं इन सब महापुरुषों के का नाम आपके सामने लेना चाहता हूँ। सबसे पहले तो एक बहुत बड़ी जो विद्वानों के बीच में बात उठती है, अभी कुछ दिन पहले एक बात आई थी कि उदयन ने तो ज्ञान श्री का खंडन किया है, लेकिन ज्ञान श्री ने उदयन का खंडन किया है, इसलिए ज्ञान श्री परवर्ती है कि उदयन परवर्ती है, यह भी विचार विद्वानों के समक्ष उपस्थित होता है। लेकिन अगर हम अनंतलाल ठक्कुर जी की भूमिका का अध्ययन करते हैं तो उससे हमें यह प्राप्त होता है कि उदयन जो है वो वाचस्पति मिश्र का खंडन करते हैं, और वाचस्पति मिश्र का जो न्याय सूची ग्रंथ है उसमें उन्होंने अपना जन्म काल लिखा है कि न्याय सूची निबंधो सौ अकार्य शुद्धियां मुदे श्री वाचस्पति मिश्र ने वसु अंक वसुवत्सरे। वसु अंक वसुवत्सरे का मतलब होता है 898। 898 ये शकाब्द है कि ईसवी है, शायद शकाब्द अगर होगा तो ईसवी के अनुसार 976 में न्याय सूची ग्रंथ की रचना उन्होंने किया था। और वाचस्पति का खंडन, चाहे वो व्याप्ति चर्चा हो, चाहे क्षणिक विज्ञानवाद हो, या और भी जो उनके निबंध हैं, उन निबंधों में नाम ग्रहण पूर्वक खंडन किया है ज्ञानश्री मित्र ने, तो निश्चित है कि ज्ञानश्री मित्र वाचस्पति के परवर्ती हैं। और दूसरी बात आती है कि ये उदयन के समकालीन है कि परवर्ती है, तो उदयन ने अपना एक लक्षणावली ग्रंथ में अपना समय दिया है, तर्कांबरांक प्रमितेशु अतीतेशु सकांतः वर्षेषु उदयनश्चक्रेषु बोधाम लक्षणावली। लक्षणावली जो उनका ग्रंथ है, उन्होंने शक संवत 906 में इसकी रचना की थी।
ईस्वी के अनुसार यह होता है 984। तो अब 976 और 984 के 984 में इन्होंने जो है लक्षणावली ग्रंथ की रचना किया। और आत्म तत्व विवेक ने में उदयन ने वाचस्पति मिश्र का खंडन किया है। अब जो यह विद्वान प्रश्न उठाते हैं कि उदयन ने खंडन किया ज्ञानश्री का कि ज्ञानश्री ने खंडन किया उदयन का, तो यह तो जब तक हम दोनों के ग्रंथों को गंभीर रूप से अध्ययन नहीं करेंगे तब तक इसका हम निर्णय नहीं कर सकते। अभी कुछ दिनों पहले किशोरनाथ झा सर ने एक उदयन निबंधावली ग्रंथ का संपादन किया है, वो शंकर मिश्र की कल्पलता टीका के साथ है। उसमें उन्होंने अपने परिशिष्ट में बहुत से जो स्थल हैं जिन स्थलों का पूरी पंक्ति वाइज या आशय के अनुसार पूरा एक विवरण दिया है कि इस चीज का खंडन उन्होंने किया है। दूसरी बात, कुछ जगह तो उन्होंने साक्षात नाम लिया है। और शंकर मिश्र की कल्पलता टीका को अगर पढ़ा जाए तो शंकर मिश्र की कल्पलता टीका पढ़ने से यह पता चलता है कि उदयन ने ज्ञानश्री का खंडन किया है, क्योंकि शंकर मिश्र अपनी टीका में ज्ञानश्री के सारे वो चीजों को कोट करते हैं, उनके श्लोकों को कोट करते हैं, उनकी पंक्तियों का कोट करते हैं, और उन पंक्तियों को कोट करते हुए उदयन के वचनों से उनका कैसे खंडन हो रहा है इसकी व्याख्या करते हैं। इसलिए मुझे तो अभी तक जो मेरी अपनी बुद्धि है, मुझे तो ऐसा नहीं लगा कि ज्ञानश्री ने उदयन का खंडन किया है, बल्कि मुझे तो यही लगा कि उदयन ने ज्ञानश्री का खंडन किया। अब बात यहां पर आती है कि यदि ऐसा है तो फिर उदयन का काल क्या है और ज्ञानश्री का काल क्या है। तो जो तिब्बती परंपरा है उस तिब्बती परंपरा के अनुसार नालंदा के जो एक विद्वान हुए हैं दीपंकर, वो 1041वीं शताब्दी में तिब्बत गए थे, और जिस समय वो तिब्बत गए थे उस समय ज्ञानश्री विद्यमान थे। तो 1041 में ज्ञानश्री विद्यमान थे और 984 में उदयन ने खंडन किया है ज्ञानश्री का। तो इस यह कैसे कालक्रम बैठाया जाए, तो मुझे यह लगता है कि 11वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में ज्ञानश्री थे, और ज्ञानश्री उदयन ने आत्मतत्व विवेक जो ग्रंथ की रचना की वो अपने जीवन के प्रौढ़ावस्था में की, जिसमें उन्होंने ज्ञानश्री का खंडन किया। तो यह एक वो है। बाकी तो आत्मतत्व विवेक भी स्वयं में बड़ा दुरूह ग्रंथ है, वैसा ही दुरूह ग्रंथ क्या कहते हैं ज्ञानश्री भी है। इनका जब गहन अध्ययन किया जाए तो पता चलेगा कि किसने किसका खंडन किया है, लेकिन जहां तक मेरा अपना अध्ययन है उसके अनुसार ज्ञानश्री का खंडन उदयन करते हैं, और ज्ञानश्री 11वीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक विद्यमान थे। उनका ग्रंथ तब तक पूरी तरह से प्रसिद्ध हो चुका था, और उदयन ने अपने परिपक्वावस्था में आत्मतत्व विवेक की रचना की। लक्षणावली ग्रंथ में जो वो अपनी 984 स्थिति दिखाते हैं, शायद वो उनका प्रथम ग्रंथ रहा होगा। तो इस प्रकार से अगर कालक्रम को लगाया जाए तो बनता है। और किशोरनाथ झा की पुस्तक में जो उन्होंने पूरा प्रयास करके स्थल की सूची दिया है कि इस स्थल पर उन्होंने खंडन किया है, उससे भी ये प्रमाणित होता है। बाकी ये विद्वानों के
रिसर्च का विषय है। और बाकी तो सब आप लोग जानते ही हैं कि हमारे बौद्ध साहित्य में ज्ञानश्री नाम से दो विद्वान प्राप्त होते हैं, दो विद्वानों का नाम है। तो एक तो कश्मीर के थे और एक गौड़ देश के थे, और दो नाम मिलते हैं, ज्ञानश्री और कहीं कहीं पर ज्ञानश्री मित्र। तो ज्ञानश्री मित्र ने अपने जो निबंध है उन निबंधों के अंत में ज्ञानश्री मित्र पादानाम कृतिरियम ऐसा करके प्राप्त होता है, इसलिए ये ज्ञानश्री मित्र ही इनका नाम था। ज्ञानश्री जो कश्मीर के थे वो अलग थे, और ये विक्रमशिला के आचार्य थे, ये प्रमुख द्वार पंडित थे। ये सब जो है आप क्या कहते हैं उनके प्रकाशक महोदय की पुस्तिका से पता चलता है। और ज्ञानश्री मित्र ने अनेक निबंधों की रचना की है। सर्वप्रथम तो जो शायद उनका विशेष कार्य है वो क्षणभंग सिद्धि पर है। क्षणभंग सिद्धि में उन्होंने चार अध्याय लिखे हैं, और उसका मूल है यत् सत्तत् क्षणिकम् यथा जलधरः संतस्तु भावाः इमे सत्ता शक्ति रिहार्थ कर्मणि मिते सिद्धेषु सिद्धा नशा नापेकैव विधान्यदापि परकृन् नैव क्रियाया भवेत् द्वेधापि क्षणभंग संगतिरतः साध्ये च विश्राम्यति। एक अनुमानाकार बताते हैं, वो अनुमानाकार है यत् सत् तत् क्षणिकम् यथा जलधरः। जो सत है वो क्षणिक है, यथा जलधरः जैसे कि बादल। इसका अनुमानाकार होगा कि घटः क्षणिकम् या घटः क्षणिकः सत्वात् यथा जलधरः। घट होगा पक्ष, क्षणिकत्व होगा साध्य, और सत्ता होगा हेतु, और इसका सपक्ष होगा जलधर, या कहीं कहीं पर दीप ज्वाला। तो जैसे दीपक ज्वाला है वो क्षणिक है क्योंकि सत्तावान है। अब उस पर वो तर्क देते हैं कि अगर कोई प्रश्न करे कि सत्वम अस्तु क्षणिकत्वम मास्तु, हम सत तो मानेंगे लेकिन क्षणिक नहीं मानेंगे। अगर कोई विपर्य करे तो उसके लिए कहते हैं कि यदि कोई वस्तु सत है लेकिन क्षणिक नहीं है तो सत नहीं हो सकती। क्यों सत नहीं हो सकती? क्योंकि वो अर्थक क्रियाकारी नहीं होगी। अर्थक क्रियाकारी क्यों नहीं होगी? उसके लिए वो प्रश्न उठाते हैं कि क्या वस्तु में अतीत की, यदि वस्तु बिना क्षणिक होते हुए अर्थात नित्य होते हुए भी अर्थक क्रियाकारी अगर है, अर्थक क्रियाकारिता उसका स्वभाव है, तो क्या वह अतीत और आगामी अर्थक क्रियाओं को करने में समर्थ है कि नहीं? यदि आप कहें कि हाँ आगामी अर्थक क्रियाकारी कर अर्थक क्रियाकारी तो स्वभाव उसका है, तो जो जिसका स्वभाव होता है उस स्वभाव को का परियोग नहीं किया जा सकता। वस्तु अपने स्वभाव का त्याग करके एक क्षण भी विद्यमान नहीं हो रह सकती है। तो यदि घट अतीत और भविष्यत कालिक अर्थक क्रियाकारिता को करने में समर्थ है तो उसकी सारी क्रियाएं क्यों नहीं हो जाती? जिस घड़े से हमें कल पानी भरना है या जिस वस्तु से हमें कोई अर्थक क्रियाकारिता कल लेनी है वो इसी समय क्यों नहीं हो जाती? क्योंकि उसका वो स्वभाव है। कोई भी वस्तु स्वभाव का त्याग करके विद्यमान नहीं हो सकती है। और चूंकि हम देखते हैं कि वस्तुएं अतीत कालिक और भविष्यत कालिक अर्थक क्रियाकारिता को नहीं करती हैं, इसका मतलब है कि वो वस्तु नित्य नहीं है, क्षणिक है। अर्थक क्रियाकारिता केवल क्षणिक में विद्यमान हो सकती। तो इस प्रकार से वो इसको सिद्ध करते हैं, और एक ही श्लोक पर चार अध्याय के चार लेख लिखते हैं। पहला लेख है
पक्षाधिकार, पक्ष धर्माधिकार, माने वस्तु को जिस पर आप क्षणिकत्व सिद्ध करना चाहते हैं वो पक्ष धर्माधिकार। फिर दूसरा उनका है अन्वयाधिकार, अन्वयाधिकार माने यत सत तत् क्षणिकम, अन्वय व्याप्ति जो होती है वो अन्वय व्याप्ति को सिद्ध करने के लिए उन्होंने अन्वयाधिकार लिखा है, और अन्य जो दार्शनिक है उन दार्शनिकों का खंडन किया। दूसरा व्यतिरेकाधिकार, और तीसरा है निरन्वय विनाश या अहेतुक विनाश, इस प्रकार से उन्होंने खंडन किया। ये जो है पहला है। इसके बाद व्याप्ति चर्चा, व्याप्ति चर्चा जो सबसे बड़ा वो वैदिकों का या न्याय शास्त्र का एक सिद्धांत है कि सहचार नियमों व्याप्ति, इसका खंडन उन्होंने बड़े जोर से किया है व्याप्ति चर्चा में। इसके बाद एक भेदा भेद चर्चा है जिसमें ज्ञान और ज्ञेय में भेद है कि अभेद है, इसका एक छोटा सा उन्होंने निबंध लिखा है। और फिर अनुपलब्धि रहस्य, जैसा कि हम धर्म कीर्ति के ज्ञान उसमें पाते हैं कि 11 प्रकार की अनुपलब्धि, अनुमान का जो एक अंग है अनुपलब्धि, उसमें 11 प्रकार की अनुपलब्धि का वो वर्णन करते हैं, तो इन्होंने 11 प्रकार की अनुपलब्धियों को 3 प्रकार की अनुपलब्धि में समाहित किया है। ये इनका एक निबंध है। और फिर अपोह, अपोह में इन्होंने अतद्व्यावृत्ति जो अपोह माना जाता है बौद्धों में, उन्होंने ये कहा कि अपोह से विधि साधन होता है कि निषेध साधन होता है, माने विधान किया जाता है कि वस्तु का केवल व्यावृत्ति की जाती है। तो इन्होंने 2 प्रकार से सिद्धांत स्थापित किया है कि वास्तव में शब्द के द्वारा विधि साधन ही क्या कहते हैं बोध होता है, और जो अतद व्यावृत्ति है वो व्यावृत्ति जो है गौणतया प्रतीत होती है। इस प्रकार से वर्णन करते हुए वो कहीं ना कहीं शब्दार्थवादियों के नजदीक पहुंचते हैं, परंतु फिर भी अपने सिद्धांत की रक्षा करने के लिए उसे विकल्प के रूप में उपस्थापित करके, और उसको ये कहते हैं कि शब्द के द्वारा साक्षात रूप से अर्थ का बोध नहीं हो सकता, वो अतद व्यावृत्ति के माध्यम से ही होता है। और फिर जो धर्म कीर्ति की 9 कारिकाएं लिखी गई हैं ईश्वर के खंडन में, उन 9 कारिकाओं में ईश्वर का खंडन करने के लिए इन्होंने ईश्वरवाद निबंध लिखा है। फिर कार्य कारण भाव, हम सब लोग जानते हैं कि अनुमान का प्राण है व्याप्ति, और व्याप्ति का ग्रहण करने के लिए हमें अन्वय व्यतिरेक की जरूरत होती है, और अन्वय व्यतिरेक के लिए कार्य कारण भाव की जरूरत होती है। अन्वय व्यतिरेक का ज्ञान कैसे होगा? तो 2 प्रकार के सिद्धांत माने जाते हैं, त्रिविध प्रत्यक्षानुपलम्ब और पंचविध प्रत्यक्षानुपलम्ब। दोनों सिद्धांतों का उन्होंने विवेचन किया है। तत्सत्व तत्सत्ता, ये 2 प्रकार का प्रत्यक्ष हुआ, व्याप्य का प्रत्यक्ष और व्यापक का प्रत्यक्ष। और फिर आता है व्यापका भावे व्याप्या भाव, तो ये 2 प्रकार का भाव हुआ, अनुपलब्धि हुआ। अब इसको 3 रूप में वो मानते हैं और 5 रूप में भी स्वीकार करते हैं। इसके लिए कार्य कारण भाव का उन्होंने एक लेख लिखा है। इसके बाद जो उनका सबसे प्रमुख कार्य है वो है साकार सिद्धि। साकार सिद्धि माने विज्ञानवाद को, साकार विज्ञानवाद के सिद्धांत को स्थापित करने के लिए ज्ञान साकार है, इसके लिए उन्होंने बहुत बड़े ग्रंथ की रचना की है जिसे साकार सिद्धि कहते हैं। यह वास्तव में 2 भागों में है, एक साकार सिद्धि शास्त्र और एक साकार संग्रह सूत्र। साकार सिद्धि शास्त्र भी 6 अध्यायों में विभक्त है,
निराकार निराकरण, संक्लेश व्यवधान और मध्यमावतार, स्वसंवेदन, चित्राद्वैत, चित्राद्वैत के बाद स्वसंवेदन और फिर है उभयाद्वैत। और इन छहों अध्यायों में आए हुए जो सिद्धांत है उन सिद्धांतों को कालिका के माध्यम से चार अध्यायों में बांटा है। आप सब लोगों के आशीर्वाद से एक मैंने प्रयास किया है हिंदी भाषा के माध्यम से इन छहों अध्यायों का अनुवाद करने के लिए और चार अध्याय संग्रह सूत्र का, वो कार्य लगभग पूर्ण है और आप विद्वानों के समक्ष राम जी चाहेंगे तो उपस्थित होगा और फिर आप लोग उस पर उसका सुधार करेंगे। मैं एक बात बताना चाहता हूं ये इनके पहले कि ये साकार विज्ञानवाद क्या है। हम सबसे पहले अगर इसको समझने की कोशिश करें तो विज्ञानवाद के उत्स से आप सब लोग जानते हैं, मैं बहुत ब्रीफ में कहना चाहता हूं कि भगवान बुद्ध ने धातु, अध्याशय और अधिमुक्ति के आधार पर विनय जनों को उपदेश दिया था, अथवा हम कहें विनय जनों के विचार स्वभाव और परिस्थिति के अनुसार उनके उपदेश होते थे। इसीलिए विनय जनों के अनुसार उन्होंने चार धर्म चक्र प्रवर्तन किया। पहला धर्म चक्र प्रवर्तन उन्होंने मृगदाव में उपदेश दिया सारनाथ में, दूसरा गृधकूट पर्वत पर और तीसरा वैशाली। ये जो तीसरा वैशाली में धर्म चक्र प्रवर्तन था उसका मुख्य विषय था निस्वभाव और सस्वभाववाद का विभाजन। तो उसमें जो निस्वभाववाद है उससे माध्यमिकों का सिद्धांत प्रतिपादित होता है और सस्वभाव से जो है वो विज्ञानवाद का सिद्धांत प्रतिपादित होता है। और इसी से हमारा जो बौद्ध दर्शन है या जो बौद्ध संप्रदाय है, बौद्ध सिद्धांत है, वो दो भागों में विभाजित हो जाते हैं, हीनयान और महायान। हीनयान में आते हैं वैभाषिक और सौत्रांतिक और महायान में विज्ञानवादी और माध्यमिक। इन विज्ञानवादियों का मूल आधार है तृतीय धर्म चक्र प्रवर्तन और इनका मूल शास्त्र है आर्य संधि निर्मोचन सूत्र। अभिधर्म में भी विज्ञानवाद की बातें पाई जाती हैं लेकिन मूल रूप से आर्य संधि निर्मोचन सूत्र ही इनका आधार है। और इस आर्य संधि निर्मोचन सूत्र के आधार पर इसके प्रथम आचार्य आर्य असंग हैं जिन्होंने इन आर्य संधि निर्मोचन सूत्र के आधार पर विज्ञानवाद का सिद्धांत स्थापित किया। यह जो है अष्टविध विज्ञान मानते हैं, तो पांच इंद्रिय विज्ञान, चक्षु विज्ञान, श्रोत्र विज्ञान इत्यादि, एक क्लिष्ट मनोविज्ञान और एक आलय विज्ञान। और इन्हीं के अनुगामी वसुबंधु हैं जिन्होंने त्रिंशिका भाष्य और विज्ञप्ति मात्रता सिद्धि में त्रिंशिका भाष्य या विंशिका भाष्य की रचना की है। तो यह है, तो इन्हें यह जो विज्ञानवाद है यह वास्तव में दो भागों में विभाजित होता है, एक आगमानुयायी और एक युक्ति अनुयायी। तो ये जो आर्य असंग हैं और उनके अनुगामी जो वसुबंधु हैं यह है आगमानुयायी है। आगम माने आर्य संधि निर्मोचन सूत्र के अनुसार ये चलते हैं और अष्टविध विज्ञान को स्वीकार करते हैं। दूसरे हैं युक्ति अनुयायी। युक्ति अनुयायी जो आचार्य हैं उन आचार्यों में सर्वप्रथम सर्वश्रेष्ठ जो आचार्य हैं वो दिग्नाग हैं और उनके बाद धर्मकीर्ति हैं। इन ये युक्ति अनुयायी आगम का आधार ना लेकर के ये युक्ति का आधार लेते हैं और यह
आलय विज्ञान और क्लिष्ट मनोविज्ञान को स्वीकार नहीं करते। आप सब जानते हैं कि जो युक्ति अनुयायी हैं, यह इसलिए नहीं स्वीकार करते कि यह विज्ञान के बाह्य, विज्ञान के बाहर वस्तु की सत्ता को, बाह्यार्थ को स्वीकार नहीं करते। इसलिए जब बाह्यार्थ को स्वीकार नहीं करते तो जो वासनाएं हैं उन वासनाओं का जो आश्रय क्लिष्ट मनोविज्ञान है, उस क्लिष्ट मनोविज्ञान को मानने की आवश्यकता इनको नहीं होती है। इसी प्रकार उस क्लिष्ट मनोविज्ञान को आश्रित करने वाला, उसको अधिपति प्रत्यय के रूप में लेने वाला जो आलय विज्ञान है, उस आलय विज्ञान को भी मानने की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए ये युक्ति अनुयायी विज्ञानवादी कहलाते हैं। तो अब इनका मुख्य प्रतिपादित सिद्धांत क्या है? इनका मुख्य प्रतिपादित, ये जो युक्ति अनुयायी हैं, ये भी दो भागों में बंट जाते हैं, एक सत्याकारवादी या जिसे हम साकारवादी कह सकते हैं, और एक मिथ्याकारवादी जिसे हम निराकारवादी, यद्यपि मिथ्याकारवादी निराकारवादी दो अलग अलग होते हैं, इनको मैं आगे थोड़ा सा विस्फोरित करने का प्रयास करूंगा। मिथ्याकारवादी और सत्याकारवादी, सत्याकारवादी क्या है, मिथ्याकारवादी क्या है? सत्याकारवादी वो है जो जो नीलादि आकार प्रतिभाषित होता है विज्ञान में, वो आकार सत्य है और वो आकार विज्ञान का ही है। उसका बाह्यतया जो प्रतीति होती है वो वासना के अनुसार है, ऐसा कहने वाले जो विज्ञानवादी हैं, युक्ति अनुयायियों में से जो विज्ञानवादी हैं, वो विज्ञानवादी सत्याकार विज्ञानवादी कहलाते। और मिथ्याकार विज्ञानवादी कौन है? मिथ्याकार विज्ञानवादी वे विज्ञानवादी हैं जो ज्ञान में आकार को नहीं स्वीकार करते, ज्ञान को वास्तव में कहते हैं ज्ञान का कोई आकार नहीं। तो फिर ज्ञान में आकार आता कहां से? तो कहा ज्ञान में आकार जो है वासना से आता है, तो वासना के द्वारा, वासना से उपप्लुत जो विज्ञान है, वासना के कारण आकार में आरोप, वासना के कारण विज्ञान में आकार का उपप्लव होता है, और उसी वासना के कारण उसका बाह्यतया प्रतीति भी होती है। वासना का ही चमत्कार है कि विज्ञान में आकार भी भाषित होता है और उसका बाह्यतया प्रतीति भी होती है। वास्तव में आकार अलीक है, ये वासना अनादिकालिक जो वासनाएं हैं उन अनादिकालिक वासनाओं के आधार पर ज्ञान में आकार की प्रतीति और उसकी बाह्यता की प्रतीति होती है। यह मिथ्याकारवादी अलीकाकारवादियों का कथन है। और ये सब विज्ञानवादी हैं, ये यथार्थवादी या वस्तुवादी नहीं है, बाह्यतया वस्तु की सत्ता को स्वीकार नहीं करते। ये मिथ्याकारवादी विज्ञानवादियों के ही भाई हैं, लेकिन आकार को ज्ञान में नहीं मानते, सत्य नहीं मानते। मैं यहां पर एक बात और समझ लेने की है कि इस प्रकार से विज्ञानवादियों में भी ऐसे हैं जो ज्ञान को, विज्ञान को निराकार मानते हैं, और जितने भी वस्तुवादी हैं वो भी निराकारवादी हैं, जैसे नैयायिक हुए, नैयायिकादि भी जो है विज्ञान निराकार मानते हैं। दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर यह है कि जो वस्तुवादी निराकारवादी हैं, वो जैसे कि बहुत से वैदिक जो न्याय शास्त्र आदि, उनमें उनका कहना है कि वास्तव में ज्ञान का कोई आकार नहीं है, ज्ञान में आकार बाह्य वस्तु से आता है, और जो बाह्य है वह वास्तव में सत्तावान है, सत है। तो वह निराकार वस्तुवादी होते हुए निराकारवादी है,
और विज्ञानवादियों में जो मिथ्याकारवादी हैं, निराकारवादी हैं, वो कहते हैं कि ज्ञान वास्तव में निराकार है। उस ज्ञान में आकार आता कहाँ से है? तो वो बाह्यार्थ नहीं मानते कि वो कहेंगे कि बाह्यार्थ से ज्ञान में आकार आता है। वो कहते हैं कि ज्ञान में जो आकार आता है वो वासना बस आता है, वासना के कारण आता है, और बाह्य जो वस्तु की प्रतीति होती है वो भी वासना के कारण होती है। तो इस प्रकार से वस्तुवादी भी निराकारवादी हो सकते हैं और विज्ञानवादी भी निराकारवादी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से हम यह देखते हैं कि दर्शन शास्त्र के प्रमाण मीमांसा में जो प्रमाण प्रमेय की जो व्यवस्था है उसका अगर हम विभाजन करें तो यह जो समस्या है वो वास्तव में वस्तुवाद और विज्ञानवाद की समस्या है। विज्ञानवाद में भी साकार विज्ञानवाद और निराकार विज्ञानवाद का विभाजन होता है, और जो वस्तुवादी हैं वो सभी वस्तुवादी आलंबनवादी हैं। आलंबनवादी का मतलब वो बाह्य वस्तु को विज्ञान का आलंबन स्वीकार करते हैं, बाह्यार्थ भी मानते हैं, और ज्ञान जिस रूप में आकार में उत्पन्न होता है वह विज्ञान का, वो ज्ञान का आकार होता है। इसीलिए वाचस्पति मिश्र ने अपने भामती टीका में विषय शब्द की व्युत्पत्ति किया है, चिन्वन्ति आत्मरूपेण निरूपणीयम कुर्वन्ति ते विषयाः, जो विज्ञान को अपने रूप में निरूपणीय कर ले वह विषय कहलाता है। जब हमको घटाकार विज्ञान होता है तो घट विज्ञान को अपने रूप में निरूपणीय कर लेता है। ज्ञान का निरूपक कौन है? ज्ञान का निरूपक हुआ बाह्य वस्तु। तो ज्ञान निरूप हुआ, वस्तु निरूपक हुआ, दोनों में निरूप निरूपक भाव संबंध होता है। तो जिसके कारण जो निरूपक निरूप्यता आती है ज्ञान में, वही उसका आकार है। प्रायः ये साकार विज्ञानवाद, निराकार विज्ञानवाद, विषय विषय की जगह पर विज्ञानवादी आकार शब्द का प्रयोग करते हैं, और वो कभी कभी हमारे लिए प्रश्न उपस्थापित करता है कि आकार का तात्पर्य क्या है। बौद्ध शास्त्रों में आकार शब्द कहीं पर वर्ण के लिए प्रयोग होता है, कहीं पर आकार के लिए प्रयोग होता है। ज्ञानश्री मित्र ने तो शब्द व्यापार को भी ज्ञान का आकार कहा। यदि हम कहना चाहें सभी को संग्रहित करते हुए, तो हम यह कह सकते हैं कि जहां तक मियन व्यापार है, मियन व्यापार माने प्रमाण व्यापार, ज्ञान का जहां तक व्यापार है वह सब आकार पर आश्रित है। प्रमाण अगर प्रमा अगर कोई होगी तो प्रमा दिमाग में प्रतीत होता है, विज्ञान में प्रतीत होता है, वह आकार है। वह आकार या जो विषय होता है जो विज्ञान का होता है वही आकार होता है। वह आकार पर सिद्धांत स्थापित हुए कि वह ज्ञान का है कि बाह्य का है। तो बहुत से जो सवाल हैं वो वस्तुवादी और विज्ञानवादियों के मध्य हैं, और बहुत से सवाल हैं जो विज्ञानवादियों में भी परस्पर हैं। तो दो धाराएं प्रस्फुटित होती हैं, निराकार विज्ञानवाद और साकार विज्ञानवाद, और वस्तुवाद और विज्ञानवाद। विज्ञानवादियों में दो प्रकार की धाराएं आ जाती हैं। तो इस प्रकार से अब मैं एक बात, जब मिश्र जी का मुझे आदेश प्राप्त हुआ तो मैं एक पुस्तक पढ़ रहा था, और यदि मैं उसको समझा हूं तो ठीक है, नहीं तो विद्वान लोग मुझे बताएंगे। उसमें लिखा था कि जो नैयायिक हैं, सांख्य हैं, रामानुज हैं, मीमांसक हैं, वैभाषिक, माध्यमिक, शुभगुप्त और धर्मोत्तर, ये सब निराकार विज्ञानवादी। धर्मोत्तर जो है
ज्ञान श्री मित्र में के निराकार निराकरण परिच्छेद में ज्ञान श्री ने धर्मोत्तर को निराकार विज्ञानवादी के रूप में उपस्थापित करके खंडन किया। यद्यपि धर्मोत्तर न्याय बिंदु में सौत्रांतिक के रूप में उपस्थित होते हैं और सौत्रांतिक साकार विज्ञानवादी, तो मेरे मन में आया कि ये सौत्रांतिक साकार विज्ञानवादी कैसे, क्योंकि साकार विज्ञानवादी ये कैसे हैं, क्योंकि ये तो वस्तु को बाह्य मानते हैं, बाह्यार्थवादी होते हुए भी ये साकारवादी कैसे हैं। मैंने थोड़ा सा प्रयास किया है, जो मुझे समझ में आया मैं आप सबके समक्ष प्रस्तुत करना चाहता हूं। तो धर्मोत्तर प्रदीप की पंक्ति है, मैं उसको उसी रूप में आपके समक्ष पढ़ रहा हूं। एक सामग्री जन्म नाम परमाणु नाम भिन्न स्वभाव जन्म नाम तद्धेत्व भाव तच्छाया लोक परमाणु स्वभाव अंतरेण रहितत्व निरंतरत्वेन प्रतिभाषा देश वितानाव भाषात्मा स्थौल्यम नापरम किंचित। एक ज्ञान ग्राह्या तथा व्याप वह परमाणु वह स्थूला है इति एको यम स्थूला इति तथा भूत प्रतिभास समाश्रेण व्यवस्थाप्यमानत्वा प्रतिभास धर्म इति उच्यते। इसका तात्पर्य क्या हुआ? इसका तात्पर्य है कि बाह्य जो वस्तु है वह बाह्य वस्तु परमाणु के रूप में है और हमें स्थूल की प्रतीति होती है। तो यह जो स्थूलता है, यह स्थूलता जो है वो कैसे उत्पन्न होती है, तो उसके लिए प्रदीपकार दुर्बेक मिश्र ने यह बात लिखी है कि एक सामग्री से उत्पन्न जो नीलादि परमाणु है, एक ही परमाणु है एक ही वस्तु के, उनमें अन्य परमाणुओं का अंतराय व्यवधान नहीं रहता, उनके साथ अन्य परमाणु उत्पन्न नहीं होते। नील परमाणु अगर है तो नील ही परमाणु उत्पन्न होते हैं एक सामग्री से। और फिर कहा कि अन्य परमाणु जो विजातीय परमाणु है वो क्यों नहीं उत्पन्न होते, तो कहे भाई क्या कहें, उनका उस समय कारण ही उपस्थित नहीं है और कारण से ही कार्य की उत्पत्ति होती है। तो कार्याभावात सॉरी कारणाभावात विजातीय परमाणुओं की उत्पत्ति नहीं होती। तो एक ही तरह के जो नील परमाणु हैं वो नील परमाणु उत्पन्न होते हैं और वह जो नील परमाणु है वो विज्ञान में विज्ञान उनको ग्रहण करता है। तो जब विज्ञान से इंद्रिय विज्ञान से उनका ग्रहण होता है तो एक प्रतिभास धर्म स्थूलोयम जो आकार है प्रतिभास धर्म वो विज्ञान जो है विज्ञान का प्रतिभास धर्म प्रतीत होता है। तो ये स्थूलाकार जो रूप है ये स्थूलाकार जो रूप है वो किसका है, वो जो है विज्ञान का है। तो इसलिए यह जो आकार है स्थूलता का, ये स्थूलता का जो आकार है ये विज्ञान का है। तो दो प्रकार से हुआ कि जो विज्ञान है उस विज्ञान में दो प्रकार के आकार आते हैं। एक आकार तो परमाणु का संघनन व्यापार है और दूसरा स्थूलाकार व्यापार है। इसको बहुत अच्छी तरह से प्रोफेसर राम शंकर त्रिपाठी जी ने एक सौत्रांतिक दर्शनम करके पुस्तक लिखी है। उस सौत्रांतिक दर्शनम में उन्होंने एक उदाहरण दिया है, वो उदाहरण इस प्रकार से है कि जैसे कि कोई स्वच्छ स्फटिक मणि है, तो वह स्वच्छ स्फटिक मणि जपा पुष्प का जो गुड़हल का पेड़ होता है, अगर उस गुड़हल के पेड़ के नीचे पड़ी हुई है और उस गुड़हल का फूल खिला हुआ है, गुड़हल के फूल का जो
लाल रंग है वो उसमें प्रतिबिंबित हो रहा है, तो बाह्य कोई व्यक्ति है उस स्फटिक मणि को लाल मणि के रूप में ग्रहित करता है। तो क्या हुआ, तो यह हुआ कि जिस प्रकार से उस लाल मणि में जो अपना आकार है चतुरस्रत्व आदि, वो उसका अपना आकार है, लेकिन जो लाल रंग है वो आरोपित आकार है। उसी प्रकार से उत्क्रांतिकों के यहाँ पर जो स्थूलाकार है वो प्रतिभास धर्म है ना, और जो परमाणुओं का जो प्रतिबिंब पड़ता है विज्ञान में प्रतिबिंबाकार, तो दो आकार हुए, एक परमाणुओं का प्रतिबिंबाकार और एक ज्ञान का अपना स्थूल आकार। जिस प्रकार से रक्त स्फटिक मणि यद्यपि स्वच्छ है लेकिन उसमें प्रतिबिंबित जो लाल रंग है वह लाल रंग जो है उसका आरोपित है, और जो उसका बर्तुल होना, गोला होना, चौकोर होना या और भी जो है वो उसके अपने आकार है। उसी प्रकार से विज्ञान में संक्रांतिकों के मत में परमाणु संघत परमाणुओं का जो अपना आकार है वो प्रतिबिंबित आकार है ज्ञान में, वो भी ज्ञान का आकार है, और जो एक स्थूलाकार है वो भी ज्ञान का आकार। इस प्रकार से ज्ञान के दो आकार है। अतएव संक्रांतिक बाह्यवादी होते हुए भी निराकारवादी, ये मेरे समझ में आया। एक प्रश्न है जो उन्होंने आचार्य प्रोफेसर राम शंकर त्रिपाठी ने अपनी पुस्तक में कई जगह लिखा है, ये विद्वानों को पढ़ना चाहिए और उसका उनके मत से अपनी सहमति असहमति जरूर बतानी चाहिए। वह सौत्रांतिकों के लिए कहते हैं कि लोग सौत्रांतिकों को अनुमेयवादी क्यों कहते हैं, पता नहीं क्यों ऐसा कहते हैं, वो तो प्रत्यक्षवादी वैभाषिकों की तरह प्रत्यक्षवादी होना चाहिए। इससे वो बिल्कुल घोर आपत्ति जताते हैं कि यह विद्वानों की जो परंपरा चली आ रही है कि सौत्रांतिकों को बाह्य अनुमेयवादी कहते हैं, यह उचित नहीं है। वास्तव में वैभाषिकों की तरह ये भी प्रत्यक्षवादी, परंतु अभी जो मैंने कुछ जो समझा है वो आप सबके समक्ष उपस्थापित करते हुए जो मेरा अपना कहना है वो आचार्य रामशंकर त्रिपाठी जी से मैं थोड़ा सा यहाँ पर असहमति व्यक्त करता हूँ कि यदि वस्तुओं में जो स्थूल जो परमाणु संघनन है या परमाणु रूप जो बाह्य अर्थ है वो विज्ञान में अगर अपने आकार का आरोप करता है और उस आरोप के माध्यम से अगर बाह्य का हमें ज्ञान होता है तो वह प्रत्यक्ष कैसे होगा, वो तो अनुमान ही होगा। और बौद्ध दर्शनों में अनुमान को आरोप रूप माना ही गया है। तो बहरहाल यह तो विद्वानों की चर्चा का विषय है। तो इस प्रकार से हम अगर कहें तो साकार विज्ञानवादी और निराकार विज्ञानवादी का अगर विभाजन करें तो वस्तुवादियों में भी निराकारवादी हैं, विज्ञानवादियों में भी निराकारवादी हैं। अंतर इतना है कि जो यथार्थवादी वस्तुवादी हैं वो यथार्थवादी वस्तुवादी बाह्य को मानते हुए ज्ञान को निराकारवादी मानते हैं, और जो विज्ञानवादियों में निराकारवादी हैं वो वस्तु को बाह्य ना मानते हुए भी निराकारवादी हैं, मिथ्याकारवादी हैं। तो यह एक है। दूसरा, अब जो एक ज्ञानश्री को पढ़ते हुए सबसे पहले हमको यह जानना होगा कि वो वास्तव में खंडन किसका करते हैं, उनके समक्ष उनके प्रतिवादियों के रूप में दो प्रकार के प्रतिवादी उपस्थित हैं। एक वैदिक दर्शन के प्रतिवादी नैयायिकादि नैयायिक हैं, मीमांसक हैं, अद्वैत वेदांती हैं,
और उनका स्वयुथ से भी कलह है। अपने जो बौद्ध दर्शन के विद्वान हैं उनसे भी उनका अपना मतैक्य नहीं है, वो भी प्रतिवादी के रूप में उपस्थित होते हैं। जिनमें से प्रमुख प्रतिवादी हैं उनके माध्यमिक, माध्यमिकों में भी प्रासंगिक माध्यमिक सबसे बड़े उनके प्रतिवादी हैं, क्योंकि वास्तव में ज्ञानश्री को पढ़ते पढ़ते निष्कर्ष के रूप में पहुंचते पहुंचते यह पता चलता है कि वास्तव में असली माध्यमिक तो वो अपने को ही कहते हैं। संकीर्ति इत्यादि जो प्रासंगिक माध्यमिक हैं उनको तो कहते हैं कि आप नाम के माध्यमिक हैं, वास्तव में माध्यमिक हम हैं। और उनमें अंत में यह देखा जाता है कि बहुत थोड़ा सा अंतर रह जाता है। शून्यवाद को ज्ञानश्री भी स्वीकार करते हैं, और शून्यवाद जो नागार्जुन का सिद्धांत है, जो चंद्रकीर्ति है, वो चंद्रकीर्ति भी स्वीकार करते हैं। लेकिन दोनों में अंतर हो जाता है स्वभाववाद और निस्वभाववाद को। ज्ञानश्री विज्ञान को मानते हुए भी अपने को शून्यवाद ही कहते हैं, और जो माध्यमिक है वो सभी वस्तुओं को की पारमार्थिक सत्ता न स्वीकार करते हुए अपने को शून्यवादी कहते हैं, और यह विज्ञान की सत्ता को मानते हुए अपने को शून्यवादी कहते हैं। इसलिए प्रमुख प्रतिद्वंदी के रूप में प्रासंगिक माध्यमिक उपस्थित होते हैं। यह प्रासंगिक माध्यमिक क्या है, यद्यपि हम लोग जानते हैं कि जो माध्यमिक संप्रदाय है यह सभी धर्मों की पारमार्थिक सत्ता नहीं स्वीकार करता, व्यावहारिक सत्ता स्वीकार करता है, यह सर्वजन वेद्य है। तो इस प्रकार से जो माध्यमिक है वो दो प्रकार के विभाजित हो जाते हैं, एक स्वातंत्रिक माध्यमिक और एक प्रासंगिक माध्यमिक। स्वातंत्रिक माध्यमिकों में भी दो भेद होते हैं, एक सौत्रांतिक या सूत्राचार स्वातंत्रिक माध्यमिक और एक योगाचार स्वातंत्रिक माध्यमिक। इनके अपने अपने सिद्धांत हैं। सूत्राचार जो सौतांत्रिक माध्यमिक है वो व्यवहारता बाह्यार्थ की सत्ता को स्वीकार करते हैं, और सौत्रांतिकों की भांति ये कहते हैं कि ज्ञान अपने आकार को ग्रहण करते हुए विषय का ग्रहण करता है। जैसे कि मैंने अभी सौत्रांतिकों के अनुसार बताया कि जो स्थूलाभास के रूप में विज्ञान की सत्ता को स्वीकार करते हैं, तो कहते हैं ज्ञान अपने आकार को ग्रहण को करता है, उसके बाद जो है वासना बसात बाह्य वस्तु को बाह्यता के रूप में स्वीकार करता है। और ये भी आलय विज्ञान को स्वीकार नहीं करते जैसे अन्य लोग मानते हैं। इस तरह से बहुत इसी प्रकार से योगाचार स्वतंत्रिक माध्यमिक ये जो है योगाचार की बातों को, तो स्वातंत्रिक माध्यमिकों में प्रमुख आचार्य हैं भाव विवेक, और योगाचार स्वातंत्रिक माध्यमिक के प्रमुख आचार्य शांत रक्षित और कमलशील। मैं स्पेशली थोड़ा सा एक सिद्धांत प्रासंगिक माध्यमिकों का बताना चाहता हूँ। प्रासंगिक माध्यमिकों का प्रमुख सिद्धांत यह है कि वो अपना कोई सिद्धांत नहीं स्वीकार कर, प्रसंग का तात्पर्य होता है विपर्यय निराकरण करना, अर्थात वादी का जो सिद्धांत है उस वादी के सिद्धांत को अस्वीकार करना, खंडन करना, निराकरण करना, यही एकमात्र उद्देश्य होता है प्रासंगिक माध्यमिकों का। फिर वो कहते हैं ना तो कोई प्रमाण की सत्ता स्वीकार करते, ना प्रमेय की सत्ता स्वीकार करते। फिर अब बात आती है कि अगर वो प्रमाण प्रमेय की सत्ता को स्वीकार नहीं करते हैं तो फिर अपने प्रतिवादी का खंडन कैसे करते हैं। तो वह अपने प्रतिवादियों का खंडन करते हैं विरोधियों के जो प्रमाण है, वो कहते हैं तुम्हारे हमारा कोई प्रमाण, हमारा कोई सिद्धांत नहीं है, हमारा कोई अभ्युपगम नहीं है, आपका जो अभ्युपगम है उस आपके अभ्युपगम के अनुसार आपके जो प्रमाण हैं, आप तो जो हेतु हैं, आपके ही हेतुओं के हेत्वाभास दे करके हम आपके ही बातों से आपका ही खंडन करते हैं। मियाँ की जूती मियाँ के सिर,
इसे प्रासंगिक माध्यमिक है। यही प्रमुख रूप से प्रतिद्वंदी ज्ञान के विज्ञानवाद के हैं, जिनका खंडन बड़े जोरदार ढंग से इन्होंने किया है। अब साकार सिद्धि की स्थापना में, जैसे मैंने बताया कि प्रासंगिक माध्यमिक हैं इनके प्रतिद्वंदी, तो साकार विज्ञानवाद की जो परंपरा है उसके बारे में आप जानते हैं कि यह दिग्नाग से चली और कई जगह कई श्लोकों में इन्होंने उस परंपरा का नाम लिया है, जिसमें सभी लोग आप लोग जानते हैं। एक नया नाम हो सकता है, यद्यपि आप लोग होंगे, एक युवराज कुमारनाथ का नाम लेते हैं ये। तो यह जो परंपरा है दिग्नाग से चली, धर्मकीर्ति में आई, धर्मकीर्ति के जो प्रज्ञाकर भाष्य में प्रज्ञाकर हैं, युवराज हैं, फिर ज्ञानश्री हैं, रत्नकीर्ति हैं, ये सब इनकी परंपरा है। तो ये कहते हैं कि बहुत से श्लोक मैंने यहाँ पर खोजा है, तो एक है आया संग मनंग जिन्नय वहो यद भूपति श्वशा आचार्यो वशबंधु धर्मतिस्तस्या गया विद्युत दिग्नाथोथ कुमार नाथ बिता सामान्य सहायकस तस्मिन् वार्तिक भाष्यकार कृतिनो रद्या नवद्या स्थिति। तो यह जो है इनकी परंपरा है, और जिसमें हमें लगता है इस साकार ज्ञानवाद की परंपरा को आगे चलाने में के प्रमुख आचार्य ज्ञानश्री हैं, और उसके बाद इनके जो शिष्य हैं रत्नकीर्ति, इन्होंने भी चित्राद्वैत वाद एक बहुत ही प्रौढ़ भाषा में एक निबंध लिखा है, जिसे प्रायः ज्ञानश्री के छहों अध्यायों के विषयों को संग्रहित करने का प्रयास किया है। इसीलिए वो बड़ा दुरूह हुआ, वो बड़ा कठिन हो गया है, परंतु अगर हम ज्ञानश्री को पढ़ेंगे और उनके सिद्धांतों को जानेंगे तो रत्नकीर्ति की बातों को खोलने में सहजता हो जाती है। इसका अनुवाद प्रोफेसर हरिशंकर सिंह जी ने किया है, जो कि उन्मीलन के अंक में प्रकाशित हुआ है। अब एक क्या है साकार सिद्धि शास्त्र की एक सूची टाइप लिखा है कि साकार सिद्धि में क्या है, तो उन्होंने एक श्लोक लिखा है, साकारत्वम मतीनाम भाव सम नियम सुंदरम बुद्ध रूपम हेतोर व्याप्ते चहानेर न तु सदिति सदित्ते वास्तु सदित्ते आर्याचार्या विरोधा प्रगुण परिचयो धर्म कायो नयौचा मुक्त स्थितो भेद परम इति परम शास्ति साकार सिद्धि। ये इस श्लोक में उन्होंने साकार सिद्धि की जैसे विषय सूची हम लोग लिखते हैं, तो ज्ञानश्री ने विषय सूची लिख दिया। हम लोग जानते हैं कि जब दर्शन के किसी प्रतिष्ठा की किसी सिद्धांत की स्थापना होती है तो उसमें सर्वप्रथम हमारे भारतीय दर्शनों में मोक्ष और जन्म और संसार और मुक्ति की व्यवस्था करनी पड़ती है। सभी दर्शनों ने अपनी अपनी तरह से भाव और निर्वाण या मुक्ति की व्याख्या की है। साकार सिद्धि शास्त्र में भी संक्लेश व्यवधान प्रकरण जो दूसरा है उसमें जगत और मुक्ति की बात कही गई है। वास्तव में सिद्धांत रूप में अगर कहूं मैं एक लाइन में, तो विज्ञानवादी कहते हैं कि जो भाव है वही साम है, जन्म और मुक्ति में कोई अंतर नहीं है, संसार और निर्वाण में कोई अंतर नहीं है, विज्ञान ही संसार है और विज्ञान ही मुक्ति है। इसका मैं अभी बात थोड़ा बताऊंगा। एक नई चीज जो मैं यहां पर कहना चाहता हूं, यदि विज्ञानवाद है, साकार विज्ञानवाद है, तो साकार विज्ञानवाद में प्रमाण प्रमेय और प्रमिति सभी जब
प्रमाण मीमांसा की चर्चा कोई भी शास्त्र करता है तो ये तीनों को अलग अलग स्थापित करता है। प्रमाण क्या है, प्रमेय क्या है, प्रमिति क्या है। तो अगर विज्ञानवाद में विज्ञान ही सब कुछ है, साकार विज्ञान ही है, तो प्रमाण किसे कहेंगे, प्रमेय क्या होगा और प्रमिति क्या होगी। तो हमें यहां पर प्रमाण समुच्चय का एक श्लोक प्राप्त होता है, यदा भासम प्रमेयम तत् प्रमाणम अथ तत् फलम ग्राहकाकार संवित्ति त्रयम नातः पृथक कृतम। क्या, यदा भासम प्रमेयम तत्, जो आभास है, अनादि वासना से उपप्लावित जो ज्ञान का बहिर्वद आभास है या बाह्यतया जो ज्ञान का आकार प्रतीत होता है, वही वास्तव में प्रमाण का, अभी प्रमाण का विषय है, प्रमेय है। और प्रमाण क्या है, ज्ञान का जो स्वाकार है, बाह्यतया नहीं, जो स्वाकार है वह प्रमाण है, जिसे हम ग्राहकता योग्यता इत्यादि कहते हैं। और संवित्ति ही फल है। यह जो प्रमाण प्रमेय व्यवस्था है, इस पर इसको इस रूप में समझना चाहिए, यह व्यवहार दशा की प्रमाण प्रमेय व्यवस्था है। साकार विज्ञानवादी व्यवहार दशा में प्रासंगिकों की तरह जगत की बातों को स्वीकार करते हैं। तो ये सांप्रतिक प्रमाण प्रमेय व्यवस्था है। पारमार्थिक प्रमाण प्रमेय व्यवस्था तो ये स्वसंवेदनवादी हैं। इनका मुख्य सिद्धांत ही यही है, क्या ग्राह्य ग्राहक भाव द्वैत ये स्वीकार नहीं करते। तो पारमार्थिक जो रूप है, उस पारमार्थिक में प्रमाण प्रमेय भाव, ग्राह्य ग्राहक भाव, यही तो इनका खंडनीय विषय है। तो व्यवहार दशा में प्रमाण प्रमेय प्रमिति की व्यवस्था ये करते हैं, लेकिन पारमार्थिक दशा में ना कोई प्रमाण है ना कोई प्रमेय है, विज्ञान मात्र है, स्वसंवेदन सिद्ध है। स्वसंवेदन कोई प्रमाण नहीं है कि कोई कहे स्वसंवेदन से साकार विज्ञान सिद्ध होता है। जैसे हम लोग कहते हैं कि चाक्षुष प्रत्यक्ष से घट सिद्ध होता है, यह बात व्यवहार दशा की है, सांभृतावस्था की है। विज्ञानवादी इसे व्यवहार में कहते हैं, लेकिन परमार्थ में वो ये सब नहीं कहते। विज्ञानमेव इदम एकम, इसीलिए उसे अखंडलक विज्ञान मानते हैं, अद्वैत विज्ञान मानते हैं, बहुत सारे नाम देते हैं उसको, एक मानते हैं। तो यही तो इनका मुख्य सिद्धांत है। तो यह पारमार्थिक रूप की बात हुई। तो लिखा भी है, द्वयम् प्रमाण प्रमेय फल व्यवस्था व्यवहार दशाम आश्रित, परमार्थतः तु विज्ञानम स्वसंवेदन रूपम, स्वसंवेदन रूपम, स्वसंवेदन सिद्धम नहीं लिखा है कि स्वसंवेदन से सिद्ध है। विज्ञान स्वसंवेदन रूप है, माने स्वसंवेदन आत्मा है, अर्थात स्वसंवेदन प्रमाण नहीं है और साकार विज्ञान प्रमेय नहीं है, वो एक है, अखंड है, अद्वैत बिंदु रूप है। तो ये व्यवहार दशा की बात है। इसीलिए अब यह जो साकार सिद्धि शास्त्र है, ये साकार सिद्धि शास्त्र, मैं तो अभी मुख्य विषय पर आया हूं। अभी तक तो मेरी ये भूमिका ही उपस्थापित हो रही थी, जैसा गुरुजन लोगों का आदेश हो, यदि अभी और मुझे समय प्रदान किया जाए तो मैं आगे बढ़ूं, क्योंकि अभी वास्तव में अभी ही साकार सिद्धि की कुछ पॉइंट्स पर मैं चर्चा करूंगा, और अन्यथा फिर हम लोग और कुछ चर्चा करके, अगर जैसा संयोजक महोदय और सब विद्वानों का क्या आदेश प्राप्त हो रहा है मेरे लिए। सर सर वो 10 मिनट का समय है अभी, अगर आप 10 मिनट तक कुछ बताना चाहे तो बता सकते हैं। 10 मिनट
अच्छा, 10 मिनट में मैं कुछ ही चीजें बता पाऊंगा, लेकिन मेन बिंदु जो चित्राद्वैत है उस पर नहीं जा करके उसके कुछ बिंदुओं पर 10 मिनट और बात कर, ठीक है? धन्यवाद। ओके सर। अब जो साकार सिद्धि शास्त्र का प्रथम अध्याय है वो अद्वैत बिंदु है, उसे साकार सिद्धि शास्त्र के प्रथम अध्याय अद्वैत बिंदु में, यह एक प्रकार से साकार सिद्धि शास्त्र की भूमिका है। जिस समय साकार सिद्धि शास्त्र में जो ज्ञानस्त्री हैं वो ज्ञानस्त्री वैदिक विद्वानों और अपने संयुक्त जो क्या कहते हैं विज्ञानवादी हैं या माध्यमिक हैं, उनके प्रमुख प्रामुख तीन बिंदुओं का, तीन बातों का खंडन करेंगे, उनको संक्षेप रूप में उपस्थापित किया है। तो जो बाह्यवादी वस्तुवादी हैं उन बाह्यवादी वस्तुवादियों का एक अनुमानाकार है, वो अनुमानाकार उनके सामने उपस्थित करते हैं और एक इससे वो बाह्यवाद को सिद्ध करना चाहते हैं। उनका अनुमानाकार है, यद यथा प्रतीयते तत् तथा सतो यथा कुवलयम नीलरूपतया, विज्ञानात व्यतिरिक्त तया प्रतीयन्ते घटादयः इति स्वभाव हेतु। ये पंक्ति है ज्ञानश्री की, ये प्राय मुख्य रूप से ये नैयायिकों का अनुमानाकार है। स्वभाव हेतु एक होता है, तीन प्रकार के हेतु बौद्ध दर्शन में स्वीकार किए जाते हैं, स्वभाव कार्य और अनुपलब्धि। स्वभाव हेतु से जो साध्य का अपना स्वभाव है उस साध्य के स्वभाव से ही साध्य की सत्ता को स्वीकार किया जाता है। तो एक अनुमानाकार बताते हैं कि जो वस्तु जिस रूप से प्रतीत होती है वह उसी रूप से सत है, उसकी सत्ता उसी रूप में माननी चाहिए जिस रूप में प्रतीत, यथा प्रतीयते तथा सत। तो सत्ता प्रतीति के आधार पर स्वीकार करते हैं। ऐसे कुवलय है, नील कमल है, वो नील रूप में प्रतिभाषित होता है, नील रूप में प्रतिभाषित होता है, इसलिए हम उसे नील कमल कहते हैं। संसार में हम देखते हैं कि घटपट आदि जो वस्तुएं हैं वो घटपट आदि वस्तुएं विज्ञान से बाह्य रूप में प्रतीत होती, और इतना ही नहीं, प्रतीति ही नहीं, हमारी सफल प्रवृत्ति भी अर्थक क्रियाकारिता भी बाह्य वस्तुओं में होती। और आप कैसे कह दे रहे हैं कि सब विज्ञान मात्र है? पानी पीना होता है तो हम बाहर घड़ा खोजते हैं, गिलास खोजते हैं। अगर आपके अनुसार विज्ञान ही सब कुछ है तो विज्ञान तो अंदर हो ही रहा है, पानी पी करके अपना विज्ञान, हाँ मुझे प्यास, मैं पानी पी रहा हूं, ये विज्ञान अपना कर लीजिए और तृप्ति हो जाए। दूसरा ये एक उदाहरण भी देते हैं, एक शिशु है, स्तनंद है, जो उसका अभी सांसारिक कुछ भी विज्ञान नहीं है, फिर भी वो जो बाह्य माँ का दूध है, पयोधर है, उसकी तरफ अपना मुख ले जाता है अपनी क्षुधा को शांत करने के लिए, क्यों? उसकी प्रतीति है, यह जो माँ का स्तन है वो मेरे से दूर अलग है, मेरे विज्ञान से है और उधर उसकी प्रवृत्ति होती। यदि वस्तुएं विज्ञान रूप होती तो बाह्यतया प्रतीति नहीं होती, और चूंकि बाह्यतया प्रतीति होती है इसलिए सारी वस्तुएं विज्ञान से बाह्य रूप में है, यह बड़े जोरदार से उन्होंने एक अनुमानाकार मानते हुए खंडन किया। अब इस पर विज्ञानवादी ने इसका खंडन करने के लिए बहुत दूर तक अद्वैत बिंदु का अद्वैत बिंदु में बातें चली हैं, क्योंकि मुझे यह था कि एक परिचय के रूप में देना है। यदि आप लोगों का आशीर्वाद दोबारा कभी मिलेगा तो एक एक अध्याय के एक एक पॉइंट को उठा करके किस प्रकार से उन्होंने खंडन किया है तो मैं कोशिश करूंगा, लेकिन जो मूल चीजें हैं उसको इन्होंने खंडन पूछा है कि ये जो आप ज्ञान और ज्ञेय की व्यवस्था करते हैं और ज्ञेय को विज्ञान से बाह्य रूप में स्वीकार करते हैं, तो इसमें उन्होंने तार्किक ढंग से उसका खंडन किया, ये विज्ञान क्या है। सबसे पहले तो उन्होंने उसकी जो है
शाब्दिक व्युत्पत्ति किया। शाब्दिक व्युत्पत्ति के अनुसार उन्होंने कहा विज्ञान का क्या अर्थ है, ये जो है इसमें कर्तृवाच्य है कि कर्मवाच्य है, बीजानाति इति विज्ञानम या विज्ञायते जेन तत् विज्ञानम, अर्थात विज्ञान एक साधन है अथवा विज्ञान एक कर्ता है जिसके द्वारा जाना जाए या जो जानता हो। ये दो प्रकार की व्युत्पत्ति विज्ञान शब्द की हो सकती है और ये दोनों व्युत्पत्तियां बाह्य सापेक्ष हैं। विज्ञानवादी कहते हैं कि हम बाह्य मानते नहीं। क्यों क्यों नहीं मानते? वो इसलिए नहीं मानते कि विज्ञान विज्ञान से जब गेय और का ज्ञान होता है, अगर प्रमाण प्रमेय की बात कहें तो ज्ञान और गेय का कोई संबंध नहीं बन पाता है, कोई व्यापार की स्थिति नहीं हो सकती। यदि विज्ञान यदि नैयायिक कहें कि इंद्रिय सन्निकर्ष रूप व्यापार है तो उसका भी वो खंडन करते हैं कि अगर इंद्रिय सन्निकर्ष को व्यापार मानोगे, संबंध मानोगे ज्ञान और गेय के मध्य, तो आत्माश्रय दोष होगा। कैसे? जब विज्ञान हो तब संबंध हो, इंद्रिय सन्निकर्ष हो, और जब इंद्रिय सन्निकर्ष हो तब विज्ञान हो, तो ये तो आत्माश्रय दोष है। इसलिए ज्ञान गेय का इंद्रिय सन्निकर्ष नहीं हो सकता। दूसरी बात जरा यह बताएं कि ज्ञान घटादि बाह्य को उत्पन्न करता है कि विकृत करता है? यदि कहें कि विज्ञान उत्पन्न करता है तो विज्ञान तो चैतन्य रूप है, घटादि जड़ रूप है, तो विजातीय घट जो जड़ रूप है उस चैतन्य विज्ञान से विजातीय घट की उत्पत्ति नहीं होनी चाहिए, नहीं हो सकती। यदि कहें कि विज्ञान से जो ज्ञान है उस ज्ञान से गेय विकृत होता है, विकारित होता है, यदि विकारित होता है तो फिर बात होगी कि किस रूप में विकारित होता है, प्रकाश के रूप में या जड़ के रूप में। यदि जड़ के रूप में कहेंगे तो फिर वही बात आएगी कि वो जड़ के रूप में कैसे विकारित कर सकता है। यदि प्रकाश के रूप में कहेंगे तो प्रकाश के रूप में अगर उसे विकारित करता है तो सर्वसाधारणता दोष होगा। सर्वसाधारणता का दोष का तात्पर्य यह है किसी एक व्यक्ति को अगर घट का ज्ञान हो गया तो दुनिया के सभी लोगों को अनायास ही घट का ज्ञान होने लगेगा, तो ये साधारणता दोष होगा। दूसरी बात कहें कि भाई बिना प्रमाण व्यापार के, बिना किसी संबंध के दुनिया में ज्ञान गेय की जाति नियत ज्ञान गेय का व्यवहार होता है, जन्मना बाई बर्थ। तो कह रहे हैं अगर बाई बर्थ वस्तुएं ज्ञान गेय के रूप में स्वतः विभाजित तो हो जाएंगी तो प्रकृत और देश काल की वस्तुएं भी गेय रूप में सबको ज्ञात हो जाएंगी। अमेरिका में रखा हुआ जो घड़ा है वो भी भारतवासियों को बिना देखे बिना जाने ज्ञात हो जाएगा। अब यद्यपि इसमें भी आते हैं कि सामान्य रूप में ज्ञात होंगी कि विशेष रूप में ज्ञात होंगी। सामान्य रूप से तो ज्ञात अगर होगी तो इष्टापत्ति है ऐसा कह सकता है प्रतिवादी। विशेष रूप से इंद्रिय व्यापार की जरूरत होगी, फिर वही इंद्रिय व्यापार में बातें आएंगी कि क्या व्यापार है, क्या संबंध है। यह एक सवाल और मैं इसको यहाँ पर उपस्थापित किया गया है, बहुत अच्छा है। बाह्यवादी कहते हैं कि भैया अगर विज्ञानवादी आपके मत में जो बाह्य है वो विज्ञान रूप है तो दो प्रकार की प्रतीति या तो होनी चाहिए या तो खंडन नहीं होना चाहिए। एक प्रतीति होनी चाहिए अहम घटः, मैं घड़ा हूं,
यदि विज्ञान ही घट है, बाह्य कोई वस्तु नहीं है, विज्ञान रूप सब जगत है, तो अहम घट की प्रतीति होनी चाहिए, मैं घड़ा हूं। अथवा जो हम लोग कहते हैं, अहो हम घड़ा थोड़े हैं, हम जड़ थोड़ा है, हम जानवर थोड़ा है, मतलब नाहम घटः, यह आदमी खंडन करता है कि मैं घड़ा नहीं हूं। तो यह जो प्रतीति का निषेध है, यह नहीं होना चाहिए। दोनों तरह से बांध रहा है प्रतिवादी प्रश्न करके कि यदि विज्ञान रूप ही है तो अहम घटः की प्रतीति होनी चाहिए, और नाहम घटः की का जो निषेध है वो नहीं होना चाहिए। लेकिन दोनों देखा जाता है कि अहम प्रतीति नहीं होती है, अनाहम घटा का निषेध लोग करते हैं। इससे मालूम पड़ता है कि सब कुछ विज्ञान रूप नहीं है, बाह्य की अपनी सत्ता है और विज्ञान की अपनी सत्ता है, ऐसा प्रश्न उपस्थापित करते हैं यथार्थवादी। तो इसके खंडन में जो अद्वैत हिंदू में ज्ञान श्री ने कहा है, वो कह रहा है कि कह रहे हैं, अच्छा एक बात बताइए कि ये जो अहम घटा, यह जो प्रतीति है, इस अहम घटा में अहमर्थ क्या है? अहमर्थ माने अहम का अर्थ क्या है? अहम का अर्थ यदि अहंकार है अथवा अहम का अर्थ विज्ञान है, तो प्रतिवादी अगर कहे कि अहम का अर्थ जो है अहंकार है, तो कहा कि तो कोई बात नहीं, नाहम घटा के निषेध से जो निषेध होता है वो अहमर्थ का हुआ, मैं घड़ा नहीं हूं, तो अहमत्व में जो घट की प्रति घट की स्वीकारोक्ति है उसी का निषेध हुआ, वो तो इष्ट ही है, उसको तो आप ही मानते हैं कि कोई घड़ा को अहमर्थ के रूप में उपस्थापित नहीं करता या स्वीकार नहीं करता। और तो फिर ठीक है, वहां पर अहमर्थ की को अगर वो मानते हैं तो अहंग घटा की प्रतीति फिर अहमर्थ के रूप में क्यों होती है, क्यों नहीं होती? तो कह रहे हैं वो इसका भी जवाब वही है, नहीं होती है तो इसका कारण है अनादि वासना, अनादि संस्कार, इसलिए नहीं होती। दूसरा फिर कहते हैं कि अगर अहमर्थ का अर्थ विज्ञान है तो उसका भी जवाब विज्ञान साकार विज्ञानवादी ज्ञानश्री देते हैं कि देखिए यदि अहमर्थ का अर्थ आप विज्ञान मानते हैं और नाहम घटा की प्रतीति से विज्ञान का निषेध करते हैं, तो आपसे ही हम पूछते हैं कि जो चैत्र का विज्ञान है, चैत्र माने कोई व्यक्ति एक्स वाई जेड, जो एक्स का विज्ञान है उसकी जो प्रतीति है, उसमें जो उसे अपना ज्ञान विज्ञान रूपता की प्रतीति होती है, वही विज्ञान रूपता की प्रतीति मैत्र के विज्ञान में नहीं होती है। वही कोई पर्सन है, उसको भी जो विज्ञान हो रहा है और इसको भी विज्ञान हो रहा है, तो अपने ही विज्ञान में प्रतीति की विज्ञान की प्रतीति होती है, दूसरे के विज्ञान की प्रतीति नहीं होती है। इसमें आपने कई सवाल उपस्थापित किया, यदि विज्ञान ही सब कुछ है तो सभी के विज्ञान आपस में गड्डम गड्ड हो जाए, विज्ञानों का सांकर्य क्यों नहीं हो जाता? इसका जवाब यह है कि ये जो अनादि वासना है, अनादि संस्कार है, उस अनादि संस्कार से जिस प्रकार चैत्र को अपने विज्ञान की ही प्रतीति होती है, न कि विज्ञान सामान्य मैत्र के भी विज्ञान को की प्रतीति होती है, उसी प्रकार से नाहम घटा में यद्यपि विज्ञान व्यतिरिक्त घटादि बाह्य नहीं है, परंतु फिर भी अनादि वासना बसात, अनादि संस्कार बसात घटादि को अमृतत्वेन विज्ञानत्वेन अहंत्वेन गृहीत्व ग्रहण नहीं होता है। तो इस प्रकार से ये अद्वैत बिंदु का विषय है। अब इसके बाद निराकार निराकरण की बात आती है, जिसमें से उन्होंने
दोनों प्रकार के निराकार विज्ञानवादियों को 13 पॉइंट उठा करके उन्होंने खंडन किया। यद्यपि मैं जिस दिन से मिश्र जी का आदेश था, कोशिश करता रहा कि मैं सभी बिंदुओं को छूऊंगा, और मैं तो भयभीत था कि 1-1.5 घंटा आप लोगों के सामने इतने बड़े बड़े विद्वानों के बाद क्या बोल पाऊंगा, लेकिन शायद विषय से यदि मैं नहीं भटका हूं तो मैं तो अभी विषय उपस्थापित करने की कोशिश करके, अगर आप लोगों का आशीर्वाद पुनः प्राप्त तो होगा तो आगे जो ये निराकार निराकरण के 13 बिंदु हैं इनको भी ब्रीफ रूप में मुख्य बातों को कहने की कोशिश करूंगा। फिर चित्राद्वैत में बहुत सारी बातें हैं जिसको मैंने कुछ हृदयंगम करने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे लगता है समय काफी हो गया। अभी आप लोगों का आशीर्वाद भी परस्पर के संभव से मिलेगा तो मैं तो उस पर क्या जवाब दे पाऊंगा, लेकिन आप लोगों को सुनने की कोशिश करूंगा। तो शायद मेरे हिसाब से यहीं पर इसको आज के व्याख्यान को विश्राम देना चाहिए। फिर अभी कभी आशीर्वाद मिलेगा, आप लोगों का अवसर प्राप्त होगा तो अन्य पॉइंट्स पर हम संक्षेप में चर्चा करेंगे। बाकी तो ग्रंथ के अध्ययन से ही समझा जा सकता है। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर फॉर शेयरिंग सच वंडरफुल थॉट्स विद अस, एंड नाउ द सेशन इज ओपन फॉर डिस्कशन एंड क्वेश्चंस। Yeah, Professor Prasad, he has a first question, please. Unmute yourself, Professor Prasad. मैं आपके वक्तव्य की सराहना करता हूँ और बड़ा परिश्रम किया है, इसमें तो दो राय नहीं है, और मैं शुभकामनाएं भी देता हूँ। और मुझे लग रहा है कि आपने इतना पढ़ा है कि थोड़ा थोड़ा कर करके काफी समेट लिया है, इसमें दो राय नहीं है, ये अच्छा लगता है। लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि फोकस बन नहीं रहा था, बन नहीं रहा था। जी, जी, जैसे आपका चित्राद्वैत है तो चित्र का क्या अर्थ लगाया था आपने, चित्र का कोई व्यक्ति। सर अभी अभी मैं उस पर तो आया ही नहीं था। नहीं तो अभी मेरा बता दीजिए। नहीं बता दीजिए, कोई बात नहीं, अगली बार तो जरूर। हाँ हाँ सर, चित्राद्वैत जो है, ये चित्र शब्द यहाँ पर विज्ञानवादियों ने चित्र का अर्थ अनेक रूप में लिखा है, और अच्छा शब्द का अर्थ आश्चर्य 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 दो अर्थों में लिया है। हाँ उसमें क्वेश्चन ये है, ठीक है क्वेश्चन है, देखिए इसमें आपके आपका पांडित्य तो इसमें झलकता है, इसमें तो दो राय नहीं, काफी अध्ययन किया है और जैसा कि आपने बताया सब कुछ है, लेकिन जो श्रोता जैसे मेरे जैसे एक तरह से कह लीजिए बड़ी सीमित हमारी समझ कई बार लगती है कि समझ रहा हूँ कि नहीं समझ रहा हूँ, उसमें अद्वैत जो है बड़ा इम्पोर्टेंट है, अद्वैत और अद्वैत को स्थापित करने, किसी तरह का अद्वैत हो, बौद्धों ने अद्वैत शब्द का प्रयोग किया है, यहाँ अद्वैत भी कहा है, तो अद्वैत हो अद्वैत हो और उसमें एक अलग से फ्रेमवर्क बना करके दोनों में चल रही है बात चल रही है। तो जो अद्वैत की बात है वो मेरी दृष्टि से यदि ज्ञानश्री मिश्र जो कुछ भी कहते हैं उस पर अगले लेक्चर में तो इस पर और थोड़ा सा, हाँ क्योंकि हाँ क्योंकि ए से जेड तक आपका जो भी कुछ आपने कहा है उसमें हम लोग एक जगह स्थिर होते ही हैं समझने के लिए, तब तक एक दूसरा प्रहार हो जाता है। तो ये चीज तो मैं जैसे आदमी जो 50 वर्षों से कखगा पढ़ रहा है दर्शन शास्त्र का या बुद्धिज्म का या कुल मिला करके, तो मुझे ये लगा कि यहाँ तो उसका उत्तर देना संभव नहीं है क्योंकि समय नहीं है और हम लोग भी चाहते हैं कि कुछ जो है समय मिला हुआ है तो संक्षेप में उसी पर थोड़ी टिप्पणी करेंगे, प्रश्न नहीं कर रहे हैं, एक कमेंट कर रहे हैं। तो बड़ी कृपा होगी कुछ खास आउटलाइंस बना करके
इसको जरा सा क्रमबद्ध जो है अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा श्रोता के लिए, आपका तो है ही। और मुझे ये लगता है कि ये पुस्तक के रूप में आएगी या पुस्तक आ चुकी होगी, तो ऐसा ही तो मैं आपकी इससे सराहना करता हूँ। Over to you, Professor. And you can reply. Professor Braj Kishore Tripathi ji, jawab dijiye if you have something. Sir, जी sir. Sir, मैं मुझे जब मिश्र जी का निर्देश प्राप्त हुआ था तो क्योंकि उसमें ब्रोचर तैयार नहीं हुआ था, तो ब्रोचर तैयार नहीं हुआ था तो उन्होंने कहा कि साकार शास्त्र का आप परिचय प्रदान करिए। तो सर इसलिए मैंने अपने व्याख्यान को इस तरह से अवतरित किया कि पहले हम विज्ञानवाद में आवें, अब विज्ञानवाद के बाद साकार विज्ञानवाद में आवें, और साकार विज्ञानवाद के बाद फिर ज्ञानश्री में आवें। तो पहले उसकी भूमि, ये यद्यपि आप ये विद्वान लोगों के लिए नहीं है, परंतु इसमें शायद मैं जहां तक समझता हूँ विद्यार्थी भी हैं और आप लोग भी गुरु लोग भी हैं, तो मैंने उसको कोशिश यह की कि वो दोनों लोगों के लिए सुगम हो। और जब ये ब्रोचर बनकर के तैयार हुआ तो ये ब्रोचर बनकर के तैयार हुआ तो चित्राद्वैत विज्ञान ये इसका नाम दिया गया। तो वास्तव में ये चित्राद्वैत विज्ञान इसका जो है चौथा अध्याय ज्ञानश्री मित्र निबंधावली का सबसे बड़ा अध्याय है। और सर इस पर मैं अगर इस समय थोड़ा सा कहना चाहूं तो जो धर्म कीर्ति की कारिका है और उस पर जो प्रज्ञाकर का भाष्य है उस पर इन्होंने चित्ताद्वैत की स्थापना की है। नीलादिश्चित्र विज्ञाने ज्ञानोपाधि अनन्य भाक असक्य दर्शन स्तंभी पतत्यर्थे विवेचयन, यह जो कारिका है। और जो एक पंक्ति है प्रज्ञाकर की, नवा अचित्रा भेदेन व्यवस्थापना संभवात, इसका खंडन किया है। इसके बाद फिर जैसे सर मैं इस पर अगर समय हो तो मैं कुछ कहूँ इस पर, तो जैसे हम लोग कोई कैनवस पे चित्र देखते हैं तो उसमें नील पीत देखते हैं और उसे एक चित्र नाम देते हैं तो वो कहते हैं कि वो चित्र है। लेकिन विज्ञान में जो एक चित्र का विज्ञान होता है वहां पर हम नील और पीत को अलग करके नहीं बांट सकते, वो एक ही विज्ञान है। तो कहा कि क्यों नहीं बांट सकते हैं, कहा कि अगर हम नीलम इदम पीतम अगर इस प्रकार का विभाजन कर रहे होंगे तो वह विज्ञान नहीं होगा, वह अर्थ होगा, बाह्य होगा। क्यों विज्ञान नहीं होगा, क्योंकि विज्ञान में पूर्वापर नहीं होता। जिस प्रकार से हम घट को पट से बांटते हैं तो घट और पट में पूर्वापर है, एक अवधि होती है एक अवधिमान होता है। विज्ञान में आप ऐसा नहीं देख, विज्ञान में आप तो पतत्यर्थ विवेचयन, अगर आप विभाजन करेंगे तो पौरुआ परे आ जाएगा, और पौरुआ परे आ जाएगा तो परोक्षता हो जाएगी, परोक्षता विज्ञान का धर्म नहीं। एक बात तो फिर कहा कि यह नीलादि क्या है, नीलादि भी तो हमें प्रतीत होते हैं चित्र विज्ञान में। तो हम यहां पर थोड़ा सा दिक्कत यह हो जाती है, हम एक बाहर टंगा हुआ जो है फोटो देखते हैं उसे भी चित्र कहते हैं और एक हमारे दिमाग में भी चित्र विज्ञान पैदा होता है, दोनों में बहुत अंतर है। चित्र विज्ञान एक अखंड है, वो अनेक होते हुए भी एक है, एक भी नहीं है। कह रहे हैं कि अगर उसे हम एक मानेंगे तो उसमें भी दोष है, अनेक मानेंगे तो भी दोष है, व्यवहार में हम एक कह सकते हैं। ये सारी बातें चित्र विज्ञान में है, अगर समय होता तो मैं इन सब चीजों को कहता। हाँ, कैसे अभी बहुत सारी बातें, बहुत सारे पॉइंट जी, जी, जी। और जी। इसी प्रकार से सर अवधि अवधिमान जिससे हम बांटते हैं, जिससे हम भेद करते हैं अवधि कहलाता है, जिसका भेद करते हैं वो अवधिमान कहलाता है।
ये अवधि अवधिमान भी विज्ञान में नहीं किया जा सकता। आप जो बाहर दीवाल में टंगा हुआ चित्र है उसके सापेक्ष कर सकते हैं। तो कहा कि नील नीलादि प्रतीत क्या होते हैं, तो कहा ये ज्ञान का स्वभाव है, ज्ञान की उपाधि है। और दूसरा विशेषण देते हैं अनन्य भाक, अनन्य भाक है अर्थात वो विज्ञान से अतिरिक्त नहीं है। नीला नील पीत रूप में ही चित्त विज्ञान प्रतीत होता है, वो उसका अपना स्वभाव है, बैरी नेचर है। तो कहा कि इसमें प्रमाण क्या है। तब फिर दूसरी कारिका आती है, यद यथा भासते ज्ञानम तत्थैवानुभूयते इति नामैक भावः स्यात् चित्राकारस्य चेतसी। ये दो कारिकाओं के आधार पर पूरा साकार विज्ञानवाद सिद्ध है। इन पर बहुत सारी चर्चाएं संभव है। अब तो ये वास्तव में जब ये ब्रोचर आना तब मैं वहां तक पहुंचा, लेकिन चूंकि पहले शुरुआत में निर्देश ऐसा था कि आप एक परिचय दीजिए, और परिचय को लिए मैंने सबको मेन मेन पॉइंट्स में, यद्यपि विद्वानों के लिए नहीं है लेकिन ये विद्यार्थियों के लिए, क्षमा करेंगे बिल्कुल आप लोगों के लिए नहीं है ये, आप लोगों के लिए। तो वास्तव में जो है चित्र विद्वान की, जैसे जब सर ने बताया मिश्रा सर ने कि आईटी के प्रोफेसर साहब भी रहे तो मैं तो डर गया कि सर मैं विद्यार्थी हूँ सच में, और जीवन में विद्यार्थी बना रहना चाहता हूँ। तो कि आप लोग क्या पूछेंगे, साइंस की दृष्टि से पूछेंगे, लेकिन फिर मुझे बहुत आनंद भी भीतर से हुआ कि मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो सर वो पॉइंट अभी आए ही नहीं, इसलिए माफ करें, एक बार और अवसर दें, एक बार और आशीर्वाद दें और आपसे मैं कुछ सीखूं, और फिर जो पॉइंट्स उनमें आए हैं और उनका जो मैंने अर्थ समझा है वो आपके सामने प्रस्तुत करें। इसलिए मैं आपसे विनती है कि एक बार मुझे और अवसर दिया जाए। अध्यक्ष जी की अनुमति है तो मैं कुछ क्वेरी है पूछना चाहता हूं, खास करके जी जी हमारे मित्र हरिशंकर प्रसाद जी हैं और शुक्ला जी, त्रिपाठी जी, सेबेस्टियन जी भी हैं, सब बौद्ध के बड़े बड़े स्कॉलर हैं, उनके समक्ष कुछ अपनी क्वेरी देख रखना चाहते हैं अगर अनुमति हो तो। प्लीज प्रोफेसर तिवारी, प्लीज दीन तिवारी जी, प्लीज प्लीज। ब्रज किशोर त्रिपाठी जी ने ज्ञानश्री मित्र को जो भी प्रस्तुत किया, जो भी पक्ष प्रस्तुत किया, मुझे लगता है कि सही ढंग से किया, उसके लिए साधुवाद। किंतु विज्ञानवादियों के तरफ से भी कुछ बातें स्पष्टीकरण के लिए आती हैं, और भी बहुत सारे लोग उसका स्पष्टीकरण देना चाहते हैं। मैं ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी बातें कहूँगा। एक तो जो विज्ञानवादी हैं वो विज्ञान की भी सत्ता मानते हैं और बाकी चीज़ों को आरोपित, और उसी में वो पूर्वा पर क्रम की भी बात करते हैं। जब घट को जानते हैं और जब पट को जानते हैं तो साइमल्टेनियसली एक साथ युगपत दोनों का ज्ञान नहीं होता, एक के बाद एक होता है। बादल को जानते हैं और फिर बारिश देखते हैं तो दोनों दो विज्ञान है, एक नहीं है। इसमें पूर्वा पर क्रम हम उस पर आरोपित कर लेते हैं और पहले वाले को कारण और बाद वाले को कार्य भी मान लेते हैं। इस तरह से विज्ञान की भी वो सत्ता मानते हैं, बौद्ध सत्ता मानते हैं, संबित सत्ता मानते हैं, या आप कहिए कि इंटेलिजिबल बीइंग उसको मानते हैं, और उसी ढंग से सब चलता है। दूसरा ये कि जब हम सब दर्शन की बात करते हैं, हम लोग दार्शनिक हैं, तो जब हम दार्शनिक क्रिया करते हैं तो हमारे समक्ष दो तरह की विभाजन करना पड़ता है। एक तो वह जगत जो वस्तुओं से घिरा हुआ है, जिसके साथ हम व्यापार करते हैं, जिसका उपयोग करते हैं, जिसके साथ काम करते हैं, और दूसरा हमारे ज्ञान की दुनिया। तो सच में अगर कहें तो दार्शनिकों का सारा चिंतन, सारा रिफ्लेक्शन ज्ञान की दुनिया से ही संबंध होता है। हम चीज़ों को कैसे जानते हैं, हम उसी रूप में कंटेम्पलेट कर सकते हैं, उसका विश्लेषण कर सकते हैं, उसको स्पष्ट कर सकते हैं। लेकिन बाह्य चीज़ों को वो लोग मानते हैं कि बाह्य चीज़ें बुद्धि की पकड़ से बाहर हैं, थिंग इन इट सेल्फ, दे आर बियॉन्ड द अप्रोच ऑफ माइंड।
cannot grasp. The mind has no capacity to grasp them. Mind जो grasp करता है, हम उसी पर चिंतन और चिंतन कर सकते हैं. तो इस तरह से ज्ञानश्री मिश्र ने जो मुख्य तर्क दिया है वो सब थोड़ा निम्न स्तर का लगता है दार्शनिकों की श्रेणी में. अपेक्षा इसलिए कि विज्ञानवादियों के तर्क भी बहुत मजबूत हैं. और यह कहना कि बाह्य सत्ता नहीं रहेगी तो पूर्वापर्व नहीं होगा, वो विज्ञानों में कर्म नहीं होगा, और यह कहना कि बाह्य सत्ता से ही वो विज्ञान उत्पन्न होते हैं, क्योंकि बाह्य सत्ता विज्ञान से उत्पन्न हो सकता है ये आप मान सकते हैं, किंतु जिस रूप में हमको विज्ञान हुआ हम उसी रूप में उसकी व्याख्या करेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे. इसलिए जितने भी तर्क हैं बाह्य सत्ता को सिद्ध करने के लिए वो एक तरह से बहुत प्रासंगिक नहीं लगते हैं, बहुत प्राइमरी स्तर के ही लगते हैं. इन्हीं सब कुछ टिप्पणी के साथ मैं पुनः धन्यवाद देता हूँ, साधुवाद देता हूँ त्रिपाठी जी को. त्रिपाठी जी, आप रिस्पोंड करना चाहते हैं प्रोफेसर तिवारी को? त्रिपाठी जी, आप रिस्पोंड करना चाहते हैं? सर, जो सर ने कहा है ये मैं भी बिल्कुल सही सोचता हूँ कि प्रायः दार्शनिक परंपरा में जब हम दूसरे की बात का खंडन करते हैं तो एक बात आ जाती है, और ज्ञानश्री को पढ़ते हुए भी बहुत जगह मैंने इसको देखा, और बड़े विनम्र शब्दों में मैं कहना चाहता हूँ, वो एक जवाब देते हैं, हम बाह्य नहीं मानते. मतलब हम ऐसा स्वीकार नहीं करते. मतलब कहने का क्या हुआ, कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आप किसी की बातों, हमारा यह सिद्धांत नहीं है, यह कह देने से तो आप उसका खंडन कर नहीं पाए, ये तो कोई जवाब हुआ नहीं कि आप नहीं स्वीकार करते. आपके ना स्वीकार करने के पीछे भी तो कोई तर्क होना चाहिए. तो बहुत जगह ज्ञानश्री भी यह कहकर टाल देते हैं कि हम बाह्यार्थ को स्वीकार नहीं करते, और अपने जो उनके सिद्धांत हैं उन पर वो बाह्यार्थ का खंडन कर देते हैं. तर्क बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि जो कहीं पर जहाँ फंसने की बात आती है वहां जैसे लगता है कि उनके तर्क चूक गए हैं, कम हो गए हैं. और ये जैसे अन्य दार्शनिकों की परंपरा है कि वो कह के कि हमारा यह सिद्धांत नहीं है, और दूसरी बात दूसरे के सिद्धांतों को स्वीकार करते हुए अगर उन्हीं के अनुसार खंडन किया जाए तो और बेहतर होता. इस हम इतने बड़े आचार्य हैं, हम इसको कमी तो नहीं कह सकते, लेकिन इस परंपरा के निर्वाह करने से छूटे हमारे ज्ञानश्री नहीं है. सर की इस बात से मैं सहमत हूँ. ओके, आई हैव आई सी टू मोर हैंड्स रेज्ड. फर्स्ट राजन जी, आपकी तरफ आ रहा हूँ. राजन जी आप पूछिए. या थैंक यू सर, फर्स्ट ऑफ ऑल गिविंग दिस गोल्डन अपॉर्चुनिटी. सर मेरा जो क्वेश्चन है थोड़ा इनोसेंट सा है, इंटेंशनली आई एम सेइंग इनोसेंट बिकॉज इट इज अ इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन. माय क्वेश्चन इज सर कि जैसे बौद्ध दर्शन में 14 अव्याकृत प्रश्न होते हैं जिस पर महात्मा बुद्ध जी ने मौन रखा है, तो जैसे जब हम इस क्वेश्चन पे सर आई वुड ऑल्सो लाइक टू रिक्वेस्ट प्रोफेसर एच एस प्रसाद एंड सी डी सेबेस्टियन सर दैट दे ऑल्सो प्रोवाइड रिमार्क ऑन दिस क्वेश्चन. सर जो अव्याकृत प्रश्न है उस उनमें उसका दो रीजन वो ये बताते हैं कि जो व्याकरण संबंध ना हो, और दूसरा रीजन ये होता है कि उन प्रश्नों के पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों के ही रूप में प्रमाण या तर्क जुटाए जा सकते हैं. सो बेस्ड ऑन दिस थिंग आई वॉन्ट टू नो कि ये जो जितने भी स्कॉलर्स महात्मा बुद्ध के बाद आए जिन्होंने उनके ऊपर टिप्पणी लिखी या जो भी किया है, तो क्या उन्होंने उन अव्याकृत प्रश्नों को ही डिस्क्राइब करने का कोशिश नहीं किया, जैसे कि ज्ञानश्री मित्र वाला का ही जो एक्सप्लेनेशन है
वो कहीं ना कहीं वही अव्यक्त प्रश्न जो है उन्हीं का ही डिस्क्रिप्शन दिखाई देता है। तो क्या वो महात्मा बुद्ध की टीचिंग को फॉलो कर रहे हैं या उनको अपोज कर रहे हैं? क्या वो इसेंशियल था उन अव्यक्त प्रश्नों को उत्तर देना? कहीं क्या इसकी वजह से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लाइफ जो महात्मा बुद्ध की इसेंशियल टीचिंग या सेंट्रल टीचिंग्स बताती हैं वो कहीं ना कहीं हमको लगता है पीछे छूट जाती है? तो क्या ये अव्यक्त प्रश्न को उत्तर देना या डिस्क्राइब करना कहीं महात्मा बुद्ध की टीचिंग से संबंधित था या नहीं था? जब उससे उससे जो नुकसान हुआ महात्मा बुद्ध की जो सेंट्रल टीचिंग्स थी जिसमें हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लाइफ को कहीं ना कहीं छोड़ जाते हैं, तो व्हाट वुड यू से ऑन दिस थिंग्स? सर, आपने जो कहा वो बात सच है, लेकिन एक बात है, ये जो हमारा हम इसको अगर दो भागों में बांट के देखें तो एक होता है बौद्ध धर्म और एक होता है दर्शन, बौद्ध दर्शन। तो सर, जब आप बौद्ध धर्म के रूप में अगर उसकी व्याख्या करेंगे तो जो बुद्ध के जो अव्याकृत प्रश्न है वो विश्वास की चीजें हैं। आप गुरु जी हैं या पिताजी ने कह दिया कि बेटा इसमें कुछ मत पूछो, जो है जैसे मान लो। लेकिन जो विद्वान है, जो तर्कशील है, जो बुद्धिमान है, जो दर्शन का विद्यार्थी होगा, उसे तो तर्क की कसौटी पर कसेगा। और जहां तक उसका तर्क जाता है, जहां तक वो प्रमाण प्रमेय और जहां तक अपनी बुद्धि के अनुसार उसका अन्वेषण करेगा, वहां तक उसकी वस्तु सत्ता को स्वीकार कर उसकी वास्तविकता का खोज करना चाहेगा। तो बात तो सच है कि जैसे उन्होंने आत्मा के बारे में या जो और भी बहुत से जो उनके अव्याकृत प्रश्न है उन पर वो चुप लगा गए, लेकिन बाद के जो दर्शन है उन बाद के दर्शन को उनको प्रकारांतर से उन्हीं के जो अव्याकृत सिद्धांत थे उन्हीं को व्याकृत करने की कोशिश किया और इसीलिए अंत में यहां तक पहुंच गए। इसी में चित्राद्वैत में जब बातें आती है तो चित्राद्वैत बाद में बातें इतनी आती है कि यहाँ पर इनके ऊपर आरोप हो जाता है कि आप तो जो है क्या कहते हैं जैन मत का अवलंबन शैववाद में आ जा रहे हैं, आप तो विभू चित्त को मान करके जो है धर्मकाय को मान करके आप एक प्रकार से ब्रह्म की सत्ता को स्वीकार कर ले रहे हैं। तो जो ब्रह्म और आत्मा इत्यादि के अव्याकृत सवाल थे जिन पर बुद्ध भगवान ने वो किया था, उन्हीं को डिस्क्राइब करते हुए उसके नजदीक जा करके और फिर अपनी किस तरह से वो बच करके निकलते हैं और कहते हैं कि नहीं हम जो है विभू नहीं मानते। लेकिन बात यहाँ पर भी आती है कि एक मानते हैं तो आपको विभू भी मानना पड़ेगा, एक मानते विज्ञान मानते तो विभू भी मानना पड़ेगा। ये बातें चित्राद्वैत में आई हुई हैं और उनका किसी किसी बहुत जैसा कि अभी तिवारी सर ने कहा प्राइमरी स्टेज बहुत गंभीरता से नहीं केवल अपने सिद्धांत की दुहाई करके बच करके निकल गए। इसलिए आपका बात सच है, परंतु अगर हम दार्शनिक दृष्टि से देखें तो अव्याकृत प्रश्नों का भी विश्लेषण करना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि दर्शन में कोई भी चीज, दर्शन एक विज्ञान के रूप में है, तो दर्शन में कोई भी चीज विश्वास के रूप में नहीं ली जा सकती, उसे तर्क की कसौटी पर कसना होगा। Okay, I think we have two more hands. Dr. Nidit Singh, you have something to ask? I saw your hand being raised. After that, we will come to Digvijay Mishra. Okay. And Dr. Nidit Singh. Sir, Pranam, very good. You have a lecture, no doubt. But one question was very small. Sir, you said that Gyan Shri Mitra जो अनुपलब्धियां थी 11 प्रकार की, उनको 3 प्रकार की अनुपलब्धियों में डिवाइड किया। तो सर, मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा सा इसमें प्रकाश डालें कि किन किन अनुपलब्धियों को, किस किस प्रकार की अनुपलब्धियों को उन्होंने किस प्रकार की अनुपलब्धियों में डिवाइड किया और कैसे, अगर इसको ब्रीफली सर थोड़ा सा आप डिस्क्राइब कर सके तो। उन्होंने 3 प्रकार की अनुपलब्धि, स्वभावानुपलब्धि, कारणानुपलब्धि और कार्यानुपलब्धि, इन 3 प्रकार की उपलब्धियों को स्वीकार किया है और उन 11 उपलब्धियों को इन्हीं के 3 के अंतर्गत स्वीकार किया और एक सर्व शब्दाभाव चर्चा करके एक उन्होंने निबंध लिखा है, उस निबंध में भी इस बात की चर्चा किया है। और मैंने हेतु बिंदु टीका के जो उपलब्धि वाला प्रकरण है इसमें
इसका निरूपण किया है वो इस समय मेरी बुद्धि में पूरी तरह से मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन यह जरूर है कि तीन प्रकार की अनुपलब्धियां यही है। ओके, नाउ ओवर टू यू दिग्विजय मिश्रा जी। थैंक यू सर, प्रणाम सर। सर मेरा प्रश्न ये है कि अद्वैत बिंदु क्या है, इसको संक्षेप में अगर आप बताते। हाँ, अद्वैत बिंदु का तात्पर्य है, दो शब्दों का उन्होंने प्रयोग किया है। एक मैं बताऊं कि एक उन्होंने श्लोक लिखा है, उसमें लिखा निरपत्तिवत्, जैसे उन्होंने कहा है कि चित्राकार विज्ञान या चित्राद्वैत, यह एक शब्द है। तो वो व्याकरण की दृष्टि से इसको कहते हैं कि ये चित्राद्वैत में चित्रश्चासौ अद्वैतश्च, ये क्या कर्मधारय करना चाहते हैं आप, अथवा चित्रस्य अद्वैतम, ये षष्ठी तत्पुरुष समास करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं? अगर ऐसा करेंगे तो ये आप द्वैत में चले जाएंगे। तो उसने लिखा निरपतिवत, कहते हैं जैसे निरपति शब्द है, निरपति शब्द है, उस निरपति में निश्चासौ पतिश्च निरपति या निर्णाम पति निरपति, दो प्रकार से समास हो सकता है, दो प्रकार से समास करने पर यह द्वैत में जाएगा। तो वो कहते हैं चित्रा द्वैत यह जो शब्द है, या अद्वैत बिंदु जो ये शब्द है, यह अद्वैत का बिंदु या अद्वैत रूप बिंदु, ऐसा करके आप शाब्दिक अर्थ मत लगाइए। ये एक ही अर्थ का द्योतक है अद्वैत का, और अद्वैत द्वैत के पर्युदास में है, द्वैत नहीं है इसलिए है। और अद्वैत का अर्थ है ना एक है ना अनेक है, और एक अखंडलक है, अखंड है, उसमें विभाजन नहीं है इस प्रकार से। और वो बिंदु रूप है, बिंदु रूप का तात्पर्य यह है, बिंदु से यहाँ पर कहना चाहते हैं कि ये जो इनका विज्ञान है वो वेदांतियों के विज्ञान की तरह नित्य विज्ञान नहीं है, वो क्षणिक रूप है, एक क्षण सत्ता है उसकी, न वो आगे है न पीछे है, इसलिए उसको बिंदु भी कहना चाहते हैं और वो अद्वैत भी है। तो ये अद्वैत बिंदु इस शब्द में कहा गया कि वो एक नहीं है, अनेक नहीं है, द्वैत नहीं है। और लास्ट में तो वो ये भी कहते हैं कि एक भी है अगर व्यवहार में मानना है, अनेक भी है व्यवहार में मानना है, और एक व्यापकानुपलम्ब एक अनुमान होता है उसका उन्होंने खंडन किया है। तो ये अद्वैत बिंदु का तात्पर्य है कि चित्र विज्ञान, ध्यान दीजिए, चित्र जो बाहर देख रहे हैं वो चित्र, और जो दिमाग में चित्र विज्ञान हो रहा है वो विज्ञान, दोनों में बहुत फर्क है। उसी फर्क को यह सिद्ध करता है कि जो दिमाग में एक चित्र विज्ञान होता है उसमें पौर्वापर्य नहीं है, एकता भी नहीं है, अनेकता नहीं है, यही है चित्र की, वो आश्चर्य है, आश्चर्य स्वरूप है। तो अद्वैत नहीं है, एक है, और वो क्षण रूप है, इसलिए अद्वैत बिंदु कहा गया, और आश्चर्य के रूप में अथवा एक अनेक से रहित के रूप में, द्वैत से पर्युदास के रूप में इसलिए चित्र कहा गया। अचित्राद्वैत, यह दो शब्द अलग अलग नहीं है कि एक अलग अलग अर्थ लिया, एक ही अखंडलक विज्ञान को बताने के लिए चित्राद्वैत और अद्वैत बिंदु शब्द कहे गए। I think we can take one more question. We had 35 minutes of discussion. Let us take one more question from Professor Prasad. Then we will wind up. Over to you after that. Over to you, Priyanka. Yes, okay, Professor, please unmute yourself, Professor Prasad. हाँ, धन्यवाद। संक्षेप में कमेंट करेंगे, इसका उत्तर देने की जरूरत नहीं है कि बहुत सी चीजों को हम उसको जरा संक्षेप में कर देंगे। देखिए, अद्वैत का सिंपल सा अर्थ एपिस्टेमोलॉजी में ये होता है कि ज्ञान और ज्ञेय में तादात्म्य है, ठीक है, और आभास के रूप में द्वैत है, ये चीज है। तो जो भी अद्वैत वेदांत में कही है, चाहे अद्वैत वेदांत में कही है, जहां की इस तरह से एक तरह से आइडियलिज्म है, और माइंड की दुनिया में इन द डोमेन ऑफ द माइंड जो द्वयाभास जैसे दिग्नान कहते हैं, स्वाभास और अर्थाभास, वो बाहर से नहीं है, मतलब है
उसी तरह आप देखिए वेदांत परिभाषा में देखेंगे तो प्रमा चैतन्य प्रमाण चैतन्य ये सारी चीजें सब होती है। तो उसमें ये देखना है कि जो इंटीग्रेट कर दे एसेंशियली एक ही फाउंडेशन एक ही है उनका, लेकिन दो आभास है एक तरह के लिए। तो एक तो अद्वैत हो गया जो अंदर ही माइंड के फॉर्मूला में है, इससे ज्यादा वो उस चीज को त्रिपाठी जी ने अपने तरीके से कहा है लेकिन मैंने जो समझा वो कहा। दूसरी चीज अव्यकृत जो है बुद्ध का एक तरीका था, बुद्ध को क्रिटिसाइज करने के लिए जितने विपक्ष थे वो उल्टा सोचते, अपनी बात इतना ज्यादा थोप देते थे, इतना ज्यादा वो अपना चिल्लाते थे कि उनकी पृष्ठभूमि को उनके कोई भी कोई भी ले लीजिए चिंतक, कोई भी चिंतक ले लीजिए, कोई भी किचन ले लीजिए जो मेरा बड़ा ही प्रिय मॉडल है, उस किचन में आपको क्या आप किस तरह से कुकिंग करना चाहते हैं, तो पहले प्रोग्राम बनाते हैं ठीक ना, टू कंसीव एन आइडिया और टू टू प्रिपेयर ए स्ट्रक्चर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है थिंकिंग के लिए, क्या कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क है, क्या उसके कैटेगरीज है, किस तरह से वर्कआउट करते हैं, प्रॉब्लम तो एक ही है ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे जब अव्याकृत प्रश्न की बात होती है वो देखिए उनका एक सिंपल सार था, सिंपल सार ये था कि हमें तो दुख निवृत्ति करनी है और दुख निवृत्ति से ये चीजें जो बातें हो रही, उन्होंने चार अगर चतुष्कोटि में अगर डाल दिया और चतुष्कोटि विनूर मुक्ति तो अद्वैत भी करते हैं और बुद्धिस्ट भी करते हैं, तो इसमें एक कैटेगरी जो बनी अगर वो कुछ भी कहेंगे तो पांचवी कैटेगरी हो जाएगी, फिर तो छठी हो जाएगी, दसवीं हो जाएगी, बीसवीं हो जाएंगे अनंत, और ये अनर्थ, ये जो अनर्थ है अव्याकृत है मतलब इसकी व्याख्या नहीं करनी चाहिए और नहीं हो सकती और ये निरर्थक है, ये एक अर्थ हुआ। इसलिए पुट्ठपाद सूत्र में आप देखेंगे और जगह भी ये मिलता है कि उसकी उपेक्षा कर लेते हैं और वो चीजें जिस रूप में डायलेक्टिकल तरीके से करते हैं तो ये काफी है उसमें। और ये प्रश्न ये दोनों बड़े अच्छे प्रश्न है, कोई बात नहीं है। और जहां तक विस्तार की बात है हमारे त्रिपाठी जी जो है एक बार और अरेंज होगा तो स्वाभाविक है कि वो अगली बात वो करेंगे। तो बस इतना ही, दो कमेंट करना है इसके लिए कोई उत्तर की जरूरत नहीं है, उन्हीं चीजों से लेकर के हमने कहा। थैंक यू ओवर टू यू प्रियंका, वी हैड डिस्कशन फॉर 40 मिनट्स, दैट्स इनफ आई थिंक, इट्स अ बिग थिंग। Now I would request our guest of honor, Professor H.S. Prasad sir, to enlighten us more about the topic with his words. Over to you, sir. मैं तो अभी तो बोल ही रहा था उसी का। तो request थोड़ा ये चीज है कि अच्छा formally कर लिए हैं। एक चीज है कि त्रिपाठी जी ने बड़ा अवसर दिया है और जो असर दिया है काफी उस बिंदु जो है उसको या प्रश्न या उत्तर या जिस तरह से उन्होंने किया है उससे हम लोग काफी ये क्या होगा ये हमारा फोटो जो है कुछ यू आर ऑडिबल तो उसमें एक चीज देखिए आप जो है ये दुनिया अलग है। ज्ञानश्री मित्र उस परंपरा में आते हैं जो संसार के जितने जो हैं एक तरह से कह लीजिए चिंतन परंपरा है वो अलग है। इस शो में है कुछ आगे चल करके कुछ लोग हुए जिस समय थे उस समय में बुद्ध अकेले थे और हजारों की संख्या जो उनके विरुद्ध थी और उससे उनकी चिंता नहीं थी। चिंता उनकी केवल इतनी थी कि हम दुख देखते हैं। और देखिए हम अपने लेक्चर में जरूर ये कहते हैं शुरू में कि टू बिगिन एट द बिगिनिंग, आप जिस को कुछ भी कहना चाहते हैं उसको हिस्टोरिकल सेंस में उसको डेवलप कीजिए। ज्ञानश्री मित्र तक पहुंचने के लिए बहुत समय लग जाएगा, 15 वर्षों का जो है आपको देखना पड़ेगा। तो एक संक्षेप में उसकी पृष्ठभूमि जैसे हमारे त्रिपाठी जी कहते हैं वो जरूरी है। हाँ तेजी, लेकिन हमको ये है कि कम समय में, हमें तो बहुत कम से हम तो मुख्य वक्ता के रूप में उस समय लूंगा भी नहीं और चाहूंगा भी नहीं, लेकिन कुछ चीजें जो कहते हैं कि ये देखे कितना सार गर्भित है। हम जो कुछ करना चाहते हैं टू बिगिन एट द बिगिनिंग का मतलब ये हुआ कि बुद्ध की जो एक फ्रेमवर्क था वो क्या था, जो बोधि प्राप्त हुई वो प्रतीति समुत्पाद था और प्रतीति समुत्पाद का सिंपल सा एक एनोलॉजी दे सकते हैं
नदी कह सकते हैं, नदी की धारा बह रही है, उसके तमाम मॉलिक्यूल्स हर सेकंड में हर मोमेंट से बदलते जा रहे हैं, इसलिए हर स्टेट ऑफ माइंड, माइंड उसी की कंपैरिजन में आता है, मुझे की एनालॉजी माइंड को उसी रूप में लेते हैं, प्रभाव मान है, और उसका हर मोमेंट जो होता है डिफरेंट कॉम्बिनेशन से हो जाता है, इसलिए इसलिए सौत्रांति को भूतवा भौती और यत्रही उत्पत्ति तत्रही विनाश होता है, क्योंकि वो मोमेंट जो है अगर टाइम फैक्टर में दे, स्पेस तो है नहीं, उसका एक्सटेंशन नहीं है, तो एक जो है प्रतीत समुत्पाद का इस रूप में जरूर समझना चाहिए जो जैसा है। उसके बाद त्रिलक्षण है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, त्रिलक्षण में ये है कि अनित्यता, अनात्मता और दुखता। तो अनित्यता और आत्मा अनात्मता को ले लीजिए, अनित्यता मतलब ये है कि अनित्य है और उसको जो इंटरप्रेट करके क्षणभंग मन बना दिया गया। दूसरी चीज अनात्मवाद है, वो आत्मा को ही केवल नहीं कह रहा है, वो टेबल को भी रहा है, कुर्सी को भी कह रहा है, घर को भी कह रहा है, संसार की जितनी चीज है उसकी आत्मा मतलब एसेंस है। तो वो एसेंस जो है स्टेटिक होता है, जो माना जाता है बुद्ध के बाहर जो है, बुद्धिज्म के बाहर, वो स्टेटिक को फ्लक्शनल बना दिया उसने, उन्होंने अनित्य की बजाय, और इस तरह क्षणभंग बात की चर्चा चलने लगी। वो हर मोमेंट पर हर चीज पर उसका प्रयास हुआ कि कंटिन्यूटी कैसे उसको बनाई जाए ताकि जो हम जवाब दे सकें। अब ये क्वेश्चन ये है, आज का जो क्वेश्चन ये है कि एक धारा जो जो एक वर्ड हमने अक्सर कहते हैं कि पटी सोतगामी, जो अर्य परिय संसुत में है, उसको मैं उसके बिना मैं चल नहीं सकता, और धम्मचक पवत्तन सूत्र में जो कहा गया उसके बिना हम नहीं चल सकते। तो इस तरह से देखेंगे कि पटी सोतगामी, अगर उनको लगा कि उनकी जो देशना है, जो पाली में कह रहे देशना है, वह देशना जो है वह किसी के समझ में नहीं आएगी, क्योंकि वो चीजें स्टेटिक स्टेटिक फॉर्म में देखते थे, स्वभाव के फॉर्म में देखते थे, स्पेसियो टेम्पोरल जो स्ट्रक्चर है वर्ल्ड का है उसको देखते थे, बिलीफ सिस्टम था उसको देखते थे। तो जितने धम्म दूसरे तरह के धम्म थे वो सारे के सारे धम्म इनके धम्म के विरुद्ध जा रहे थे, तो उन्होंने निराश हो गए। बाद में चल करके कुछ समय से कमल के फूल वगैरह देख करके लगा कि ह्यूमैनिटी में जो है इसी तरह के स्ट्रक्चर है, कोई कीचड़ में है, फिर उसके डरता है, फिर उसके पत्ता आता है पानी के ऊपर उठा के फूल खिलता है, तो बहुत से कम ही जो है कमल के पौधे जो है ऊपर पलटते हैं, तो ह्यूमैनिटी का स्ट्रक्चर दे दिया। फिर उसके बाद मेडिटेशन की उन्होंने थ्योरी बनाई, ये चीज है। अब ये क्वेश्चन ये है कि इनकी दो जगह से जो है फेस करना है, एक तो है जो रियलिस्ट है, नैव रियलिस्ट है, वो नैव रियलिस्ट कैसे नैव कहते हैं, लेकिन वो तो रियलिस्ट है, बड़े रेशनल है, ये सबको परेशान किया है उन्होंने, जैसे न्याय वैशेषी को ले ले, मीमांसा को ले ले, ये रियलिस्ट है, और भी रियलिस्ट हो सकते हैं, लेकिन ये दो जो है प्रोमिनेंट है। तो उसमें इनका क्या है कि अगर कोई वस्तु बाह्यार्थवादी है तो बाह्यार्थवादी का मतलब यह है कि वो गिवन है, वस्तु दी हुई है, हमने कुछ नहीं, माइंड नहीं, नहीं मैं इंडिपेंडेंट ऑफ माइंड है, तो एक बड़ा बढ़िया एक उसकी थ्योरी है या पोस्टुलेशन है। और उस वस्तु में सातों पदार्थ लगा दीजिए, सातों पदार्थ लगा सकते हैं, उसमें द्रव्य है, गुण है, सामान्य है, समवाय है, वो सारी चीजें बहुत कुछ लगा सकते, तो सात पदार्थ लगा दीजिए तो एक्सटर्नली गिवन है। तो जो स्ट्रक्चर है और उसका स्टेटस जो स्टैटिक है, ये उनका पोजीशन था। दूसरी बात है कि जो उपनिषदी को ब्राह्मणिक ट्रेडिशन के जो थे, बहुत लंबा ट्रेडिशन है, और उपनिषद जो है एक एक धारा में जो है काफी उसने उन्होंने एक दिशा दी वेदों के बाद जो दी, तो उसमें देखेंगे कि आपको एक कॉन्शसनेस, कॉस्मिक कॉन्शसनेस है, उसको प्रोपाउंड करते हैं, ठीक है, और उससे जो सृष्टि होती है उसकी व्याख्या शंकर एक तरीके से करें, रामानंद दूसरी करते हैं, भास्कराचार्य दूसरा करेंगे, और तमाम लोग अलग अलग करते हैं। तो हमें ये तीन चीज को रख करके बुद्धिज्म को समझना है। और बात ऐसे देखिए कि अगर बुद्धिज्म ये समझते हैं कि त्रिलक्षण वाली अनात्म है, वो अनात्म जो है, जो एसेंस है, जो ऑन्टोलॉजिकल स्टेटस है, उस ऑन्टोलॉजिकल स्टेटस को ये डिनाई करते हैं, डिकंस्ट्रक्ट करते हैं, क्योंकि अनात्म में अनित्यता में वो नहीं सेट हो जाता है, प्रोसेस फिलॉसफी में होता ही नहीं, फिर भी वो एक ऐसी व्याख्या देते हैं कि संसार, संसार तो सबके लिए एक है जी, केवल जो वेदांतियों के लिए ही नहीं है, न्यायिकों के लिए भी है, मीमांसकों के लिए है, सांख्य योग के लिए है, संसार के सबके लिए, तो है तो संसार एक ही हमारे सबले, हम किसी की किसी तरह से अगर कोई हमें क्लू मिलता है
एक्सपीरियंस के थ्रू, तो उस क्लू को हम वर्कआउट करते हैं फिलोसफी, और उसके लिए सारा जो है एक फ्रेमवर्क और जो और कैटेगरीज अपना इकट्ठे करते हैं और उसकी व्याख्या करते हैं, और गारंटी नहीं है कोई चले, तो ये तो एक चीज है। तो एक चीज और एक चीज बताते हैं कि एक लाइन है जो जरूर जानना चाहिए धम्मपद में शुरू में, जो पहला ही जो है वो कारिका है, जो मनोपुमंगमा धम्मा मनोसेठा मनोमया, इतना बढ़िया है जो आपको बताती है कि मन जो है वो मन जो है प्रिसीड करता है धम्मा, धम्मा मतलब धम्म नहीं, धम्मा मतलब प्लुरलिटी फेनोमेना, यू कैन से क्यों हमारे सामने जो रियलिटी और अपीयरेंस का जो हमारे पास वो है इसमें दो राय, तो माइंड का जो है, माइंड एक फाउंडेशन है, एक रिवर वे है जिसके ऊपर नदी बहती है फ्लक्चुअल, और वो जो है रिवर वे उसको धारा देती है, लेकिन चित्त और चैतसिक आप धारा करेंगे माइंड और फेनोमेना, उसी तरह से इसमें धम्मा है और मनो है, तो इनको दे दी, ये जरूर समझना चाहिए ताकि आगे चलकर आपको देखना पड़ेगा कि थेरवाद और सर्वास्तिवाद वैभाषिक, उसके बाद स्वतंत्रांति माध्यमिक योगाचार, तो ये सारी चीजें डेवलप होती गई। डेवलप इसलिए होती गई कि हर प्रारंभ में बहुत सी चीज प्रॉब्लम सॉल्व हुई और बहुत सी प्रॉब्लम जो है आपको, बहुत से प्रॉब्लम आपको जो है क्रिएट हो गई, तो जो क्रिएट हो गई वो नई धारा में चली गई। तो आपको ये देखेंगे कि जब तक हम ज्ञानश्री तक आते हैं तब तक क्या होता है, उसमें देखिए एक चीज देखिए कि अंत में जाकर के हमारे त्रिपाठी जी ने भी मेंशन किया, जैसे विज्ञप्ति मात्रता है तो विज्ञप्ति पर दिया, उसके पहले आपको माध्यमिक पर देखिए, माध्यमिक में और उसके पहले आप जो है अभिधर्म को देखिए, उनकी किताब में मध्यमक कारिका में 27 चैप्टर्स में 27 चैप्टर में हर जगह परीक्षा शब्द का प्रयोग किया है। उनका ये कहना था कि उन्होंने क्या किया, जो मैं अपने रिसर्च के हिसाब से कहता हूँ, जो प्रतीत समुत्पाद जो माइंड और फिजिकल में था, वो माइंड और फिजिकल का एक रूप में था, इन्होंने जो दृष्टियां थी उन दृष्टियों को उन्होंने इंटरप्ले ऑफ कॉन्सेप्ट्स कहा, इंटरप्ले ऑफ कॉन्सेप्ट्स एंड वर्ड्स एंड कॉन्सेप्ट्स का हुआ। इसलिए उनका काम था कि हमें जो है, जो हमें किसी को जो है बोधि प्राप्त कराना है, और बोधि प्राप्त इसलिए कराना है कि वो स्वयं में अपनी दुख निवृत्ति कर सकता है, बहुत क्लियर बात है, और इसीलिए सर्व दृष्टि शून्यता कहा, और सर्व दृष्टि शून्यता है क्योंकि हर दृष्टि जो है एक आसो बन जाती है, इंटॉक्सिकेंट बन जाती है, दिठी राग में बदल जाती है, इसलिए हर आदमी जो जहां है वहीं एकदम स्ट्रांग होता है। अब तालिबानी का है स्ट्रांग है, कोई और ले लीजिए वो स्ट्रांग होता है, तालिबान तो इस समय चर्चा चल रही है, उसके दिठी राग से दिठी आसो होता है। तो इस तरह से देखेंगे, ध्यान रखें कि किधर है, कैसे कैसे प्रयास किया, प्रयास इसलिए किया गया कि यदि हम मीनिंग के थ्योरी ऑफ मीनिंग की बात करेंगे तो उसमें क्या होगा, एक शब्द होगा और उस शब्द में आपको उसका अर्थ चाहिए, अर्थ मतलब मीनिंग चाहिए, और मीनिंग चाहिए तो उसका ऑब्जेक्ट क्या होगा, तो तीन कंपोनेंट आप ले लीजिए। हम कहते हैं कि पेड़ तो शब्द हो गया, और पेड़ का शब्द सुनते ही जो है हमें एक जो है बोध होता है किसी जो है मीनिंग का होता है, और उसका होता है वो मीनिंग किसके लिए होती है, तो अर्थ है वो पेड़ जो है, तो पेड़ शब्द होगा, पेड़ अर्थ हुआ, और पेड़ जो है वस्तु ही। तो इस तरह से जो न्याय ने किया, न्याय ने कैसे स्ट्रक्चर को समझा, जो पेड़ है उसको कैसे समझा, क्योंकि ऑन्टोलॉजी उसकी बड़ी स्ट्रांग है, और ये ध्यान रखिए कि इस ऑन्टोलॉजी को डीप ऑन्टोलॉजी में उसको कन्वर्ट करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रोसेस फिलॉसफी उनका है, वो अनित्य और अनात्म की बात है, और उसी तरह से प्रतीत समुत्पाद की बात है, बाकी चीजें तो अभी तत्काल हटा दीजिए। तो इस तरह से देखेंगे कि इसमें समस्याएं बहुत उत्पन्न हुई, जब समस्याएं बहुत उत्पन्न हुई और ये जाते जाते जो है आप ये देखें कि दो भागों में बंट गया कि स्वलक्षण और सामान्य लक्षण, स्वलक्षण सामान्य लक्षण का जो अभिधर्म में जो है वो अलग है और जो एपिस्टेमोलॉजी में वो अलग है। तो इसमें ये देखना पड़ेगा कि जो दो ही तरह के बातें बनती है कि वस्तु जो है वो अगर वो हमें जो आगे चलकर इसको अर्थ क्रियाकारित्व में इसको बदल दिया, धन कीर्ति ने बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि वर्ल्ड की एक्सेप्टेबिलिटी नहीं बन रही थी, तो उस तरह से उन्होंने एक देखा कि दो ही तरह की वस्तुएं हैं, यानी प्रमेय है, और दो ही तरह के प्रमाण हुआ,
लेकिन ये दिनांक का एक फॉर्मूला था, तो जो क्षणिक है वो क्षणिक है, वह एक जो है आपका संवेदन का एक रूप मान लिया जाता है और संवेदन के रूप में वो वस्तु हमारे करती है, लेकिन उसकी ऑन्टोलॉजिकल रियलिटी क्या है, क्योंकि उसका जो इमेज नहीं बन पाता, जो भी हमारे अंदर आता है उसका इमेज बनता है, लेकिन इमेज अगर बन भी गया तो उसका ग्रहण नहीं किया गया, तो ग्रहण नहीं किया गया तो उसकी जो है उस पर किस शब्द का प्रयोग करें, और इतना सूक्ष्म है, लेकिन ये सूक्ष्म जो मोमेंट्स है उसकी धारा ऐसी चलती है माइंड में कि माइंड जो है भेदेशु अभेद कल्पना, उसमें इतने भेद हैं कि उसमें भेद जो है माइंड की जो कैपेसिटी है बहुत लिमिट है, इसलिए उसको एक कंटिन्यूएंट के रूप में दे दिया है। ये एक माइंड का एक प्रॉब्लम है, माइंड का एक नेचुरल स्टेटस है, इसको देखिए। अब इसकी व्याख्या कैसे करें, कि व्याख्या इसलिए ये तो चल ही रहा था माइंड के अंदर में या ह्यूमन कॉन्स्टिट्यूशन में चल ही रहा था, लेकिन एक दार्शनिक ने इसको पकड़ा, प्रॉब्लमेटिक माना, अदरवाइज तो क्लियर चल रहा है। तो जो प्रॉब्लमेटिक माना तो उस प्रॉब्लमेटिक जो सिचुएशन है उसको सॉल्व करने का प्रयास करता है। तो इसमें जो आप आगे चलेंगे कि दो तरह के इंडिविजुअल्स पैदा हुए, एक तो इंडिविजुअल्स हुआ जिसका ग्रहण हुआ लेकिन आपका उसको उस पर भाषा नहीं प्रयोग कर सकते क्योंकि इतना सूक्ष्म है। दूसरी चीज है कि उस भाषा में जो एक कंटिन्यूटी पैदा हो गई, क्योंकि मोमेंट्स जो आ रहे हैं, संवेदन आ रहे हैं, इतनी जल्दी आ रहे हैं कि भेदेशु भेद हम नहीं कर सकते हैं, उसका जो है भेद नहीं कर सकते, इसलिए वो कंटिन्यूएंट होता है। आप किसी चीज को तेज से घुमाइए, आप बहुत तेज घुमाइए, अर्थ चक्र जिसको कहते हैं, उसमें देखेंगे कि वो चक्र बन जाता है, चक्र तो है नहीं। तो इस तरह से आप डिफरेंस कीजिए कि आप आगे चलकर ये जो फाउंडेशन है, ये फाउंडेशन आगे चलकर कैसे रूप बदलता है। फिलॉसफी को ये चिंता नहीं है कि बाहर के बारे में चिंता क्या करना है, बाहर में तो हम जी ही रहे हैं, लेकिन दोनों को रिलेट करने की बड़ी समस्या होती है, क्योंकि यही समस्या बुद्धिज्म के पास थी, यही समस्या अद्वैत में भी है, शंकर में भी खूब है, जो कर सके या नहीं कर सकते वो तो अलग बात है। तो इस तरह से P1 और P2 मान लिया, पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर होता है एकदम सूक्ष्म होता है जो स्वलक्षण है, और एक P2 होता है जो P1 की सीरीज से P2 पैदा होता है, जो माइंड में है कंटिन्यूएंट बन जाता है। अब वो कंटिन्यूएंट जो है वो कंटिन्यूएंट कैसे बनता है, ये क्वेश्चन है बौद्धों का दिग्नाक के बाद, कि कंटिन्यूएंट बनता कैसे है, और उसी कंटिन्यूएंट का जब बोध होता है उसकी एक इमेज बनती है, तो माइंड हमेशा एक इमेज खड़ा करता है, ये करता है, उसका अपना गिवन मैकेनिज्म है, लेकिन वो प्रिंसिपल क्या है उसको कैच कर रहा है, क्योंकि अगर हम उसको कैच कर लें तो ये जो सामान्य धर्म है वो सामान्य धर्म जो है उस पर शब्द का प्रयोग करें, अगर उसका नेचर जो है ऑन्टोलॉजिकल नहीं है और मतलब क्रिएटेड है, मेंटली क्रिएटेड है, तो ऑन्टोलॉजी डज नॉट अप्लाई, इट हैज नो ऑन्टोलॉजिकल स्टेटस, और ऑन्टोलॉजिकल स्टेटस अप्लाई करते हैं यूनिवर्स पर जो सामान्य और जाति का जो बोध है वो जो है न्यायिकों पर अप्लाई हो जाता है, उसको सिद्ध करना है, अपने फ्रेमवर्क करना है। अब न्यायिकों ने कैसे किया, न्यायिकों ने वस्तु का जो स्ट्रक्चर है, पहले अवयव है, ठीक है, पार्टिकल से या एटम से, उनको यूनाइट कौन करता है, तो न्यायिकों ने पोस्टुलेशन के बेसिस पर उन्होंने अवयविन कह दिया कि एक और हाई लेवल पर जो अवयविन है, जो यूनिफाइंग प्रिंसिपल है, उसका ऑन्टोलॉजिकल स्टेटस है और नेचुरल क्लास में है, हमने नहीं कुछ किया, हम तो इंडिपेंडेंट ऑफ माइंड ऑब्जेक्ट है इसलिए। और उसके बाद उन्होंने क्या किया कि उस तरह के जो स्ट्रक्चर दिखाई दिए उसमें कोई सिमिलरिटी आई, उसको उन्होंने इनवर्स, उसको जो है इनवर्स का एक टोपी पहना दिया, और टोपी पहना करके इसको टेबल को टेबल कह दिया, और जितने टेबल हैं उनको टेबल कह दिया। तो P1 और P2 के बीच की बात है, ये जो है दिग्नाग ने दे दिया, और दिग्नाग ने दे दिया, लेकिन बाद में एक जगह हमने कल अभी पकड़ा है, एक जगह जहाँ जो हमारे एक जापानी जो स्कॉलर हैं उन्होंने एक लाइन कहीं से किया है, शायद किसी और टेक्स्ट में, धर्म कृति में, जिसमें उन्होंने कोट किया है कि जो पोर्शन है, पोर्शन ऑफ रियलिटी है, वो रियलिटी जो है वो कहीं है, और ये इसमें संकेत दे रहा है कि इसमें रियलिटी का भी कंटेंट है।
तो कंटेंट है, स्व लक्षण है और सामान्य लक्षण है, और दोनों के बीच में जो है रियलिटी का कंटेंट क्या होगा, क्योंकि उसी रियलिटी के कंटेंट के कारण जो प्रवृत्ति विश्व में होती है, जो आगे चलकर धर्म कीर्ति ने अर्थ क्रिया कार्य तो किया और अर्थ क्रिया कार्य तो है, और उससे जो है हमारे मन में जिज्ञासा उत्पन्न होती है, प्यास की होती है या किसी तरह की होती है, तो वो जा करके आपको वो प्रवृत्ति होती है। लेकिन वो प्रवृत्ति सफल होती है या नहीं होती है ये देखना पड़ेगा कि आपका कंसेप्चुअल जो है, आप सांप देखेंगे तो भी उस तरह का कंसेप्ट बनेगा, रज्जू देखेंगे तो भी कंसेप्ट बनेगा उसका, लेकिन ये दोनों के बीच में जो एक एक तरह से कह लीजिए कि कंफ्लिक्ट दिखाई देता है, अगर सेकंड टाइम आते हैं टॉर्च लेकर के तो सांप को है सांप तो ठीक है, अगर सांप की जगह पर रस्सी दिखाई दो तो डिगे, तो इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है, न तो सर्प है न तो रज्जू है, और इस तरह से आगे चल करके। दूसरी चीज ये है कि एक तरफ उन्होंने रखा और ये इसको इसके तो यूनिवर्सल को उसने ऑन्टोलॉजिकल जो कमिटमेंट है न्याय का या नॉन बुद्धिस्ट का ऑन्टोलॉजिकल कमिटमेंट है वो कहीं नहीं है, लेकिन व्याख्या करनी है क्योंकि जिस आधार पर यूनिवर्सल को माना गया, लेकिन यूनिवर्सल को ऑन्टोलॉजिकल एक्सटर्नल नहीं मान करके उस यूनिवर्सल के प्रिंसिपल को कैच कर लिया और उसका नाम रखा अध्यास, नहीं सॉरी अध्यास नहीं कैसे भूल सकते अध्यवसाय, अध्यवसाय जी जी, तो अध्यवसाय को एक फॉर्मूला बनाया। और अध्यवसाय हुआ, देखिए जो हमारे इनकी क्या परेशानी थी, ज्ञान आश्री मित्र बड़ी बुरी तरह फंसे थे, त्रिपाठी जी क्यों नहीं आज बोल सके 3 घंटे, इसलिए कि तीसरा जो भाग था उसमें शायद वो बोलते, पहले वाला भाग भी एक दिन का नहीं है, मैं तो जल्दी जल्दी कहता हूँ क्योंकि त्रिपाठी जी इस चीज के को समझेंगे कि कैसे है। अब ये जैसे देखिए उनका क्रम देखिए, ये जब योगाचार विज्ञान तक आ गया, जब विज्ञप्ति मात्रता तक आ गई, तो उसमें ये लोग जो है इसमें देखें कि वो खोजने लगे, तो क्रम से देखिए कि ज्ञानश्री मित्र के पहले जो नॉन बुद्धिस्ट थे उनकी तो बात ही अलग है, और जो बुद्धिस्ट हैं उन बुद्धिस्टों में भी बड़ी परेशानी रही, क्योंकि अगर एक रेडिकल आदमी स्वतांत्रिक पैदा हुआ, बीज थ्योरी हुई, उसके बाद से जो है आपके माध्यमिक आए, माध्यमिक भी जो है माध्यमिक में उन्होंने स्वतांत्रि का जो प्रगति सत्य पकड़ा, द्रव्य सत्य और प्रगति, उस प्रगति सत्र को सत्य को प्रगति सत्य जो डिराइव्ड है और जो मेंटल कंटेंट है, और जिस तरह से धर्म शून्यता उन्होंने किया, ये बड़ी माध्यमिक का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। लेकिन वो चीज ये है कि यदि माध्यमिक उन सबको सारे क्रम को नहीं समझ के अगर ओपोनेंट इतना अटैक कर दे, अपनी बात इतना ओवर डोमिनेट कर दे, तो माध्यमिक दब जाता है, बुद्धिज्म दब जाता है एक्चुअली इतने पर, क्योंकि माइंड का सेट तो उनका दूसरा है, इनका माइंड सेट ये अपना चुप हो जाते हैं, अब व्याकृत है करने वाले लिखित में कर देते हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि आपको दिग्नाथ के बाद धर्म कीर्ति आए, और धर्म कीर्ति के बाद जो है अब शांतरक्षित या त्रिपाठी जी जरा हिस्ट्री जानते होंगे, शांतरक्षित कमलशील और धर्मोत्तर या धर्म कमलशील और शांत के पहले जो है शाक्य बुद्धि थे, शांतरक्षित आए, उसके बाद से कैसे कैसे धर्मोत्तर कर करके तब जाके ज्ञानश्री हुए। ज्ञानश्री ने बड़ा प्रयास किया, बहुत प्रयास किया कि मैं धर्म कीर्ति के सारे आर्गुमेंट्स ले लूं, चाहे अधिकतर आर्गुमेंट्स ले लूं, उनकी थ्योरीज ले लूं और उनका सारा को मैं रीसेट कर दूं, रिकंस्ट्रक्ट कर दूं, तो इस तरह से हमारा इनोवेशन हो जाएगा। रॉ मटेरियल तो एक ही है। तो जो धर्म कीर्ति ने सबसे ज्यादा विस्तार में अपोह पर जो बात की थी, उस चीज को अपोह को उसके जैसे जैसे, अब अपोह तो एक्सक्लूजन है, लिटरल मीनिंग है जो है कि एक्सक्लूजन ऑफ अदर्स है। हमारे बारे में बात करेंगे तो सारे को जो है जितने एज ए ह्यूमन बीइंग हम हैं, तो उसके अलावा सारे के सारे हमसे अलग हैं, ये तो बिल्कुल है, ये तो एक तरह से आप सोचे तो जो पुस्तक है, तो पुस्तक तो तब समझेंगे, सिंगल आउट करके तब समझेंगे जब नॉन बुक्स है या पुस्तक है उसको हम आइसोलेट करते हैं, तो प्रकृति में है ये आइसोलेशन है। तो उसमें ये दिया कि अध्यवसाय का जो कंसेप्ट है इसको पकड़ना जरूरी है, और अध्यवसाय जो है एक कंसेप्ट क्रिएट करता है, और वो कंसेप्ट जो है बाह्य विषयोन्मुखता होती है, उसकी इंटेंशनलिटी होती है, उसका बोध होता है, वो द्वैत पैदा होता है,
कि एक इमेज बनी और उसके बनी, तो एक देखना पड़ेगा कि जो कंसेप्चुअल है उस कंसेप्चुअल का ऑब्जेक्ट क्या है। अगर आपने मान लीजिए कोई कंसेप्ट बना, चाहे बाहर से आ रहा हो चाहे अंदर से आ रहा हो, लेकिन हमें तो उसको पका कर दिया गया ना भाई, किचन में अगर खूब बढ़िया पूरी पुलाव बना जाए तो ये थोड़ा ना कहेगा कि ये खेत है। एलिमेंट्स कहीं से आ जाता, हमें नहीं जानता वो खिलाया क्या है। तो उस तरह जो कुकिंग हो जाती है उसका स्ट्रक्चर पैदा हो गया, तो हम आप किसी और रूप में देख सकते हैं, न्याय वैशेषिक रियलिज्म के फॉर्म में देख सकते हैं, कोई चल करके अद्वैत वेदांत में देख सकता है, और आइडियलिज्म होगा उस तरह से। तो हुआ ये कि इन्होंने बहुत ही एक तरह से बहुत ही रेडिकल बातें कर दी। एक जगह जब प्रश्न पूछते हैं और वो जो न्यायिक या रियलिस्ट जो बात करते हैं कि आपकी जो बातें जितनी हैं वो सारी की सारी जो है वो अनुभव बेस्ड है, एक्सपीरियंस बेस्ड है, आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, इसमें दो राय नहीं, तो एक्सपीरियंस कर सकते हैं। लेकिन इन्होंने पहले ही कारिका में ये कह दिया कि अपोह शब्द लिंगाभ्याम प्रकाशयत इति स्थिति, यही स्टेटस है। दूसरी चीज यह है, यही ट्रूथ है चाहे यही पोजीशन है। दूसरी चीज ये कहा साध्यते सर्वधर्मानाम अवाच्य। अवाच्य क्या मतलब कि इसकी व्याख्या नहीं कर सकते आप, कितना ब्लंटली बोल रहे हैं, कितना ब्लंटली बोल रहे हैं ज्ञानश्री कि ये तो अवाच्य है और इससे जो है आपके प्रकाशित होता है, इसको रिवील होता है कि अपोह जो है शब्द और लिंग जो इन्फरेंशियल साइन है उन दोनों को में एक तरीके से काम करता है। अब ये प्रश्न हुआ कि अवाच्य है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, कहां ले जाएंगे, और ये भाषा का ही अर्थ देना पैदा करता है। तो यदि शब्द है और उसके बाद भी कहते हैं कि अवाच्य है तो एक पैराडॉक्स क्रिएट करता है, ठीक है ना। तो जो पैराडॉक्स क्रिएट करता है ये कैसे सॉल्व होगा, ये आगे चल करके थोड़े से ही बोलेंगे क्योंकि समय इतना थोड़ा ना है कि। तो इस तरह से आप देखेंगे कि कत्सुरा आदि या पाटिल या वेस्ट में काफी काम किया है और मुझे लगता है कि कई साल पढ़ने के बाद ही ये बात समझ में आती है। तो अब क्रम से देखिए, तो दिग्ना के बाद जो धर्मकीर्ति ने जो फॉर्मूला जो है अध्यवसाय की वो अध्यवसाय केवल अपोह पर नहीं अप्लाई किया, उन्होंने एक जनरल फॉर्मूला बना लिया और हर जगह अध्यास। तो अगर अध्यास हम नहीं जानते हैं तो हम जो है न तो धर्मकृति को समझ सकते हैं, न दिग्ना को करेक्ट कर सकते हैं, न आगे चलकर शांत रचित। तो इन्होंने देखा कि एक जगह निगेटिव का हुआ कि इन्होंने निगेटिव है स्वलक्षण समान लक्षण का अलग कर लिया, प्रमाण और प्रमेय को अलग कर दिया, उसको जोड़ नहीं पाए दिग्ना। तो इस तरह से दूसरी चीज यह है कि ये सिद्ध हो गया कि नहीं, उन्होंने एक प्रश्न उठाया था कि जो रियलिटी का कंटेंट है उसमें वो रियलिटी का कंटेंट, क्योंकि रियलिटी का कंटेंट उतना कहां करके इसमें रियलिटी का अंश है नहीं डेवलप कर पाए। धर्मकीर्ति ने किया और धर्मकीर्ति ने अध्यवसाय को ले आकर एक प्रिंसिपल के रूप में जो डिटरमिन करने की बात है, अगर डिटरमिन नहीं होती है, स्टेबिलाईज नहीं होती है कंसेप्ट के, तो ये देखना पड़ेगा कि जो कंसेप्चुअल नॉलेज हो रहा है उस कंसेप्चुअल नॉलेज को इंटेंशनलिटी के माध्यम से, विषयोन्मुखता के माध्यम से, यदि उसको एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट मानते हैं, क्या होता है, स्वप्न में होता है, स्वप्न का एक एग्जाम्पल है, वेकिंग में भी होता है। तो ये आगे चलकर अध्यवसाय की बात जो होती है ये सब चलिए। तो ये डिटर्मिनेशन अध्यवसाय होता है वो एक पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, लेकिन दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से वो प्रतिभा से सिद्ध हो जाता है, क्योंकि वो प्रतिभा सा उसको कैसे आप रियलिटी लेते हैं। और इस तरह से इन्होंने जो आगे चल के जो तीसरे पेज पर जो कहते हैं और फिर भी ढीट कहते हैं कि यही स्थिति है व्यवस्था मात्र में तक, और अपने ओपोनेंट्स को एक्सेप्ट करते हैं कि व्यवस्था मात्र है, ये रियलिटी नहीं है, ये व्यवस्था मात्र है, क्योंकि हम ही ये सिस्टमेटिक सिस्टम है। और एक तरह से कह सकते हैं कि उन्होंने सरेंडर किया न्यायिक को, लेकिन न्यायिक तो खुद ही प्रॉब्लमेटिक है कि उनके साथ सारे पोस्टुलेशन पर उनका रियलिज्म डिपेंड करता है, और जिस तरह से अनुभव करते हैं उस अनुभव को जो है वो समझते हैं कि जो वस्तु है या जैसे कहते हैं ना प्रमेय अविधेय और ज्ञेय, ये तीनों का जो उनका एक थ्योरी है कि दोनों तीनों एक्शंस करते हैं वो अपना लेकर चलते हैं। तो इस तरह से उनको ये कह रहा है कि एक व्यवस्था है, लेकिन व्यवस्था किसका है, कंसेप्चुअल वर्ल्ड का है,
और कंसेप्चुअल वर्ल्ड दो तरीके से हो सकता है, एक इरोनियस तो बाय नेचर तो इरोनियस है, लेकिन वो दो तरीके से, दो तरीके से यह है कि अगर सांप देखेंगे तो सांप नहीं दिखाई देगा, अगर रस्सी दिखाई देगी तो झूठा होगा, लेकिन है कंसेप्चुअल। तो कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से दो तरीके से ऑब्जेक्ट होते हैं, जो एक वैलिड सिद्ध होता है, एक नॉन वैलिड सिद्ध होता है, इनवैलिड सिद्ध होता है। जो वैलिड सिद्ध होता है उसके में आप सांप का सांप देखेंगे या रस्सी के जगह पर सांप देखेंगे अदरवाइज, तो आप प्रोवोक्ड होंगे, ये प्रोवोक्ड होंगे तो एक्शन करेंगे, एक्शन करेंगे तो आपको वो प्रवृत्ति कहलाएगी, इस तरह से हुई, और वह जाके के अर्थ क्रियाकारित्व या उस तरह से प्रवृत्ति। तो दो ऑब्जेक्ट है, जो एक वैलिड हो जाए, जो इनवैलिड हो जाए। तो इन इनवैलिड, देखिए गेम तो चल रहा है फील्ड में, जो 22 प्लेयर खेल रहे हैं वो फील्ड में खेल रहे हैं, वो सड़क पर थोड़ा खेल रहे हैं, बाजार में थोड़ा ना खेल रहे हैं, उनके लिए एक फील्ड बना दिया गया है कि 22 प्लेयर है अपना फुटबॉल किक कर रहे हैं, गोल करना है, इधर जाना है उधर जाना है। ये फिलोसफर इसी तरह करता है कि जो जीत गया और जिसके जो है एडिक्वेट अकाउंट जो है वो ज्यादा अगर जस्टिफाइंग है तो इस तरह हो जाए। थोड़ी सी और बात है जो उसमें हम ये कहते, तो इसमें ये चीज ये देखेंगे, इन्होंने शब्द किया जो बहुत ही एक सोचने की बात है। आगे चल करके जो उन्होंने जिस तरह से एक मेस क्रिएट किया ज्ञानेश्वरी मित्र ने, कि जिस बात को उन्होंने सोचा कि हम इतने बड़े आदमी को, इतने बड़े आदमी की तर्क लेकर के, उन्हीं की सारा लेकर के, उसमें कुछ और मास्क लगा करके, ये मास्क वर्ड यूज किया है विद्वानों ने, मास्क लगा करके उसका रूप ही बदल दें और मैं जीनियस हो जाए, ये कर नहीं पाए। इसलिए नहीं कर पाए कि जो चीज है कि आप जो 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 प्री बुद्ध जो जो है प्री अपोह की बात कह दीजिए या प्री ज्ञानश्री की बात कर दीजिए, कि उन्होंने जीते, इसी बीच में वो धर्मोत्तर आ गए थे, तो धर्मोत्तर आ गए तो शांतरक्षित ने कहा कि भाई अगर ये द्वैत बनता है और ये पैराडॉक्स क्रिएट करता है और पैराडॉक्स करने के बाद इनका रिलेशन कुछ नहीं पता चलता है, तो उन्होंने अपना जो है एक बुद्धि परक बातें कर दी, जो शब्द के रूप में इसको ऐसे कीजिए कि जैसा कि ओपोनेंट्स ने न्याय को ने कहा कि बाह्य विधि है और अनुभव बाधित, अनुभव बाधित जो इनका है, जो बुद्धिस्टों का है वो अनुभव बाधित होता है, अपोह का कहा, अपने को बाह्य विधि कहा। उसी तरह शांत रक्षित ने जो किया वो बुद्धि प्रतिबंध पहले माना, प्रैक्टिक किसको माने, अपो का मतलब एक्सक्लूजन है, एक निगेटिव अर्थ होता है, तो पॉजिटिव तो सेंस है तभी तो उसका निगेटिव पैदा होगा, तो इसलिए इन्होंने कहा कि जो प्राइमरी है वो बुद्धि प्रतिबंध है, प्रतिबंध आप इमेज को देखिए और उस प्रतिबंध वो पॉजिटिव है, और दूसरा चीज है प्रसज्ञ प्रतिषेध है, प्योर निगेशन है, क्योंकि वो अपो है, उसको तब जानेंगे जब एलिमिनेट करेंगे या साइडलाइन करेंगे अदर देन टेबल या काउ एटसेट्रा का। तो इन्होंने उनमें सीक्वेंस डाल दिया बाय इंप्लीकेशन कि थोड़ा सा प्राइमरी है पॉजिटिव या पॉजिटिव है, उसमें निगेटिव को हमने जोड़ दिया तो एक सीक्वेंस हुआ, लेकिन उसमें ये फॉर्मूला जो है शाक्य बुद्धि से लिया था इन्होंने। अब यहाँ आ गया धर्मोत्तर, धर्मोत्तर में मैं मेरा इतना यही समझना है कि उन्होंने जो धर्मोत्तर ने धर्मकीर्ति को ही लेकर के जिस तरह से किया था उसका क्रिटिसिजम, जो इनको जिस डायरेक्शन में जा रहे थे ज्ञानश्री उस डायरेक्शन को उन्होंने नहीं फॉलो किया, क्योंकि उसमें दूसरे तरीका का आता है और इसको विस्तार से हमारे त्रिपाठी जी ने भी धर्मोत्तर का नाम लिया है, तो इस तरह से किया है। तो इसमें अंत में जाकर के आप देखेंगे कि उसमें एक जगह ये कहते हैं कि ज्ञानश्री मेक्स ए बोल्ड कन्फेशन दैट द एवर जैसे थ्योरी जो पहले हमने जो पढ़ा है जो श्लोक को इज ए मेयर थ्योरेटिकल अजम्पशन, व्यवस्था मात्र है, क्योंकि आप थ्योरेटिकल कर रहे हैं तो थ्योरेटिकल पर हम सोल्यूशन देते हैं, लेकिन उसकी वैलिडिटी उस थिंकिंग की उस प्रोग्राम की वैलिडिटी तब होगी जब आगे चलकर जो अर्थ क्रियाकारित्व के उसमें होगी वस्तु में। और ये देन जो है आपका अध्यवसाय भूल क्यों जाते हैं, अध्यवसाय की बात होती है, चाहे जो है अर्थ क्रिया की बात होती है, चाहे प्रवृत्ति की बात होती है, ये सारी चीजें दिया और उन्होंने दिया। तो ज्ञानश्री ने जो है
जो उनसे लेना चाहते थे ये सारी चीजें मैनेज नहीं कर पाए, और अंत में जा करके देखेंगे कि वो ऐसा एक खेल किया कि उसमें जो कस्तूरा एक जो जापानी जो स्कॉलर हैं उनके सारे कस्तूरा जो है बहुत वर्ल्ड के माने जाने हैं, या फ्रॉलनर आगे आते हैं, या उसके बाद से 20 और आते हैं जो काम करेंगे। इंडिया में शायद जो है उस तरह का काम नहीं हो रहा है जो कि होना चाहिए। तो इस तरह से देखा कि इसमें इनका कंट्रीब्यूशन क्या है, ये कंट्रीब्यूशन क्या देना चाहते हैं, कहां कंट्रीब्यूशन दिया जाए, क्योंकि आपने पूरी तरह सबको जो है आत्मसात करने के जगह पर और अपनी बात में तो उन्होंने प्रयास किया। बहुत से लोग ये मानते हैं कि ये चीज जो है उन्होंने जो इनोवेशन किया, तो इनोवेशन का मतलब यह है कि हमारे पूर्वजों ने जितना काम किया उन पूर्वजों की जो आइडियाज हमने ली और उन आइडियाज को अगर हम नया एक जैसे किचन की बात करते हैं बार बार, तो उसमें ये है कि जो हमारे पास सारी चीजें मेकन है, गैस है, रॉ मटेरियल्स है, उसको ऐसा कॉम्बिनेशन बना दें एक नया जो है एक कुक हो जाए, एक डिश बन जाए, वो कोशिश किया। तो इस तरह से मतभेद आगे चाल का रिलेटिविज्म रिलेटिविस्टिक जो है अप्रोच लगा दिया, ये स्व लक्षण और समान लक्षण को रिलेटिव बना दिया। अब रिलेटिव किया है ये तो समय लेगा, और अंत में जा करके आप ये देखेंगे कि समृद्धि और परमार्थ में जो है टू लेवल्स ऑफ रियलिटी में आ गए। वो कैसे आए, क्या आया है, वो जो है आगे का है, और इसे ज्यादा मैं नहीं बोलना चाहता, लेकिन इंटरेस्टिंग बहुत है। इंटरेस्टिंग ऐसा है कि देखिए इतना कठिन है कि कैसे जो कंसेप्चुअल है और जो कंसेप्चुअल है और अपीयरेंस के रूप में है, जो एक तरह से उसका वस्तु से नहीं आ रहा है, वो प्रतिभास से हो रहा है। तो एक ही में अधिवसाय होता है, एक ही में प्रतिभास होता है। अब इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ये तभी संभव है जब कंसेप्चुअल नॉलेज को हम जो प्रतिभास नॉलेज और प्रतिभास को अपीयरेंस को डिफ्रेंशिएट करने के लिए ये जरूरी है कि अर्थ क्रियाकारित्व का अर्थ क्रिया सामर्थ्य हो और वैलिडिटी होगी। तो इस तरह से जो क्रिएटिव माइंड यूज किया, टेक्नोलॉजी माइंड की, जो मेथोडोलॉजी माइंड की, उस चीज को ज्ञानश्री में उस स्तर तक नहीं ले गए और बहुत से कुछ किया लेकिन उसकी प्रशंसा है, और बहुत कुछ नहीं कहा या अपने तरह से उसी तरह से। तो धन्यवाद बहुत बहुत। मेरी समझ बहुत सीमित है, क्षमा करेंगे। 25 साल पहले कभी कोई आर्टिकल छापी थी उची ले लेगी, लेकिन आखिरी में एक दो सेंटर, विद्यार्थियों को स्ट्रगल करना चाहिए, थ्योरी ऑफ लैंग्वेज पे करना चाहिए। और अगर त्रिपाठी जी ने प्रयास किया है, और एक कभी विद्यार्थी जीवन में बनारस में बड़े कठिन दिन थे, तो किसी ने कहा कि एक शेर है कि इस तरह तय की हैं हमने मंजिलें, गिर पड़े गिर कर उठे उठ कर चले। ये कोई जरूरी नहीं है कि त्रिपाठी जी ने परफेक्ट बात कर दी, यह परफेक्ट बात वो संतुष्ट नहीं है, खुद का संतुष्ट नहीं है, नहीं है संतुष्ट तो इसका मतलब कि उनको फीलिंग है कि संतुष्ट नहीं है, संतुष्ट नहीं है यानी अभी और आगे बढ़ना है, हम रुक नहीं गए हैं। तो इस तरह से आदमी जो है इंटेलेक्चुअल में भी जो है होता है, मैं तो नहीं समझ सका। त्रिपाठी जी अगर उसको इतना मेहनत कर रहे हैं तो उसे मेरा लाभ हो, और मैं इन सारे पैराडॉक्स से सारी, क्योंकि इंटरनल वर्ल्ड में जा रहे हैं, एक्सटर्नल वर्ल्ड तो बहुत आसान लगता है, लेकिन इंटरनल वर्ल्ड में इतनी इमेजेज बनते हैं, इतने बॉम्बार्डिंग होती है, इंटरनली होती है एक्सटर्नली होती है, वो 8 तरह का जो है प्रवृत्ति है या मनोविज्ञान है, क्लिष्ट मनस है या आलय है, आप इसका फॉर्मूला देखेंगे तो आदमी ये सारे के सारे जो है पागल बनाने वाली हो जाती है, कैसे इंटीग्रेट करेंगे। और ज्ञानश्री ने कोशिश किया है, बहुत सफल हुए, लेकिन पूरी तरह सफल नहीं हुए। धन्यवाद चेयरमैन साहब, धन्यवाद आपने समय दिया।
मैं तो केवल गेस्ट ऑफ ऑनर था. थैंक यू सो मच सर फॉर योर एक्सीलेंट प्रेजेंटेशन एंड यू आर ट्रूली इनक्रेडिबल. नाउ आई वुड लाइक टू थैंक नाउ आई वुड रिक्वेस्ट आवर चेयर प्रोफेसर सी डी सेबेस्टियन सर फॉर हिज प्रेसिडेंशियल रिमार्क. सर ओवर टू यू. Yeah, thank you, Priyanka, for the. It is too late now, 1:46. I have another meeting at 2:00, and it's. I would summarize. Give me 2-3 minutes to put my view also. Yeah. Professor Hari S.S. Prasad, the guest of honor, Dr. Bijay Kishore Tripathi ji, the speaker of the day, Professor Anand Mishra, head of the department, my department, Department of Philosophy and Religion, BHU. Dr. Priyanka Mishra, convener of the seminar, and my revered teachers, I saw Professor Mughal Raj Mehta ji coming, and my colleagues, I saw Professor Dr. Dugesh Chaudhary is there, Neeti Singh is there, Kalpana, Professor Dr. Bagde, and many others, Professor D.N. Tiwari ji, Professor esteemed my friend, Professor D.P. Ganesh Das ji, and many others, students, colleagues. May I thank the organizers for giving me this wonderful chance to come and preside over this session. संयोग से मैं यहाँ पर चेयर कर रहा हूँ. मेरी बारी नहीं थी, लेकिन it has come upon me. I am replacing someone, as you know. I thank Professor Anand Mishra for making it possible for me to come to my own department. I remember my teachers and all of them. And you know, I would like to pinpoint certain points which I think my friends who are students, especially students, will place in context. Dhyanashri Mitra was such a philosopher who was prominent in the first quarter or the half of the 11th century. His time is 977 to 1025 or 1055, people vary in their opinion. But one thing is important, he had great philosophical significance during his time and after his time. And we know, as Professor was telling, he was a philosopher from Vikramshila Mahavigar University, and he was one of the examiners, one who was the, what you can say, who was conducting the entrance examinations for the students of Vikramshila, Dwar Pandita, six or I don't know how many were there. Some say six, some say four, but he was a prominent figure there. And you know, He in fact taught Ratnakirti. He is a teacher. And what is more important about Dhyanashri Mitra's philosophical significance? That's what much of importance for me and the students of philosophy in Department of Philosophy and Religion, BHU. The real arch rival of Dhyanashri Mitra were Nayayikas. His criticism of Vachaspati Mishra and Udayan is very significant and very stringent. However, Dhyanashri Mitra examined the philosophical positions of all other philosophers and logicians of his time, both Buddhists and non-Buddhists. And this is what we have to remember, students of my friends. He is a bridge between, he is a bridge between the ancient and later Buddhist developments in philosophy. Always remember, Buddhist philosophy is not one. There are developments, there are trajectories. And his, what Professor Dr. Tripathi is working on, Sakara Siddhi Shastra and his Sakara Sangraha Sutra. One is Shastra, other one is a Sutra. Give detailed exposition of Sakara Vijnanavad theory of Yogacara Vijnanavada school, which serves as a link between the old masters like Nagarjuna, Maitreya Nath is a historical person. People begin with Asanga. No, it isn't. His time was sometime in 3rd century. Maitreya Nath, Asanga and Adesh, and later chain of thought like Dharmakirti and Prajagad Gupta. So he brings together, the bridging together. And you know, what is more important for us is his significance is in the elaboration of the view that there is a fundamental
unity between Yogacar and Madhyamika positions. This is very important. That's what that's the philosophical what you can the stance of Professor philosopher Jnanasri Mitra. And I would like to tell something about the text who Rajan or I don't know who was that Digviji was asking about what is there in this text. Can you give Sanchit to me? This is for the students who raised the question. His works were more epistemological. Please remember, it's epistemological and logical, discussing the relationship between knowledge and the object. Please remember, students, it's nothing to do with the ontological position, knowledge and the object. And you know, he has got an examination, like the investigation of Nagarjuna, Pariksha, Bheda, Bheda, Pariksha. It is mainly for that one. And showing the identity between the two, that is happening in Advaita Bindu Prakarana. And mind you, students, it is a Prakarana Granth. Advaita Bindu is a Prakarana. You know, there is difference of Prakarana Granth, there is difference in Pariksha, there is difference in Shastra, there is difference in Sutra, in the Madhyamika, in the Sanskrit literature of the Mahayana tradition. In the Sanskrit literature, this means a lot. So it's a Prakarana. Advaita Bindu Prakarana is a Prakarana. And what he's showing in this text? Showing the identity between knowledge and the object, not ontological, it's epistemological. That's what you have to remember when you do the studies later on. That's it. That's what I wanted to say because there was a question raising. And always, I have one more point to make. Don't take Jnanasri Mitra in isolation. He is the culmination of the Buddhist epistemological, logical tradition starting from Dignaga. Dignaga, you know, his time is 400 AD to 480 AD. So 5th century to the 11th century. He is the culmination in that sense. Dignaga, Dharmapala, Dharmakirti, Devendra Buddhi, Sakya Buddhi, then Shubha Gupta, then who is the next in line chronologically? Vinita Deva, then Jinendra Buddhi, Shantarakshita, Kamalashila, Dharmotra, Mukta Kalasha, and Archaka, you know, everyone knows that name very famously. My Guruji used to speak about him. And his other name was, Archaka's other name was Dharmakaradatta, Prajnagari Gupta, Jittari, Jina, Revikupta, Rekna Vajra. After that comes in the 11th century, Jnanasri Mitra. After Jnanasri Mitra, Jnanasri Patra, Ratnakara Shanti, Yamari, Shankarananda, and Mochikar Gupta. With this, you know, you have to take this chronologically, this 24 philosophies of Buddhist epistemological logical tradition if one wants to fathom the Buddhist logic. And please, as Professor D.N. Diwari was telling, it's Nimna Shrenika argument, it is sinned. With someone's presentation, passing such a judgment is unbecoming of a philosopher. And you know, the entire tradition needs to be taken into consideration. And you know, I would like to say one thing. You know, in 1964, I think Dharmendranath Shastriji, who was a professor, who was teaching, I don't know which, but their book was published from Agra University, Critique of Indian Realism, a study of conflict between Nyayavaisheshika and the Buddhist Dignaga school. And you know, Professor Radhakrishnan wrote a foreword to that one. It's a huge book of 500 pages plus. And you know, one sentence he makes it very profoundly. Nyayavaisheshika fought a desperate battle exactly at the point when the battle seemed to have been lost. Who's Nyayavaisheshika's? Its adversary, who are the Buddhists, desperately disappeared physically from Indian scene. So let us not just brush it aside in the universities and the literary circles in India. We don't discuss anything about the Buddhist logical epistemological tradition. This is something of a malady for us. But there is a wrong, strict tradition, and the central classical Nyaya will be, logic will be of the Nyaya tradition, Gautamas, but the middle logical school is of the Buddhists, and later of the Navinayayikas. This with this word, I appreciate and congratulate Professor Tripathiji for bringing out such a chance for giving limelight to Jnanasri Mitra. And I wish that our students take up this
person, and not only this, a Buddhist epistemological tradition for their research and bring out something beautiful for posterity. With these kind words, I thank everyone. I thank Professor Tripathiji for giving such an illustrative, wonderful exposition of the text and the placing in Paripekshme, and H.S. Prasadji for enlightening us, and Anand Mishraji and Priyanka. Thank you so much. Thank you. So please accept our sincere thanks and for your profound remark. And now I would request Dr. Neeti for vote of thanks. Thank you, ma'am. Good afternoon, everyone. This is Neeti Singh, an assistant professor in the Department of Philosophy and Religion, PhD. And this is the time to say thanks to all the eminent speakers, scholars, and participants. So let me start with our Honorable President, Sir, Professor Sindhu Sarkasri. So we thank you, sir, on behalf of our Department of Philosophy and Religion, that you accepted our invitation at the 11th hour. And so wonderfully you have presided over the session, and you have given a wonderful remarks. So we thank you, sir. And now, I'd like to say thanks to the guest of honor of today's session, Professor H.S. Prasad, sir, who is no doubt an eminent scholar of philosophy of Buddhism. And he has also enlightened us with profound remarks and so many important elements he has put in his talk. So we are really privileged to have you here, Professor Sindhu Sarkasri and Professor H.S. Prasad, sir. We thank you so much. And now, I would like to extend my warm and heartfelt thanks to Professor Vishwajit Patil, sir, who has wonderfully presented his lecture. And his lecture was no doubt a great one for our scholar and for all of us, basically. And it was an introductory one, and about such a person who is really a well-established thinker of Buddhism, but least known. So thank you so much, sir, that you came here, accepted our invitation, and delivered a wonderful talk. So we thank you. And I thank to our head of the department, Professor Anand Mishra, sir, who is always there for us and who always inspires us, motivates us, and wants us to do much more better in our academic career. So thank you so much, sir, that you have given us this opportunity to conduct such academic events in our department. And now I would like to say thanks to the convener of the session, Dr. Priyanka Mishra, ma'am. And no doubt you have wonderfully convened the session. And for Mangalacharan, I would like to say thanks to Dr. Kalpana Yadav, ma'am, and wonderfully she enchanted the mantra. And all these senior faculty members of our department, I would like to say thanks to everyone, but I will take few names here personally, because they are always there with us in each and every Saturday seminar. So Professor Divakandan Tiwari, sir, Professor S.P. Pandey, sir, Professor Kamal Mehta, sir, Professor Durgesh Chaudhary, sir, Professor Jyotsna Shivakula, ma'am, and Dr. T.K. Vadhe, sir, Dr. Jay Singh, sir, Dr. Balishwar Prasad, sir, Dr. Chris Danton, ma'am, Dr. Saltarani, Dr. Shukita, and Dr. Rahul Kumar Maurya. I give my thanks to all of you. And some of the professors are there with us who have joined us online. And I would like to say thanks to them as well. Professor Krishnaya, sir, Professor Chiti Das, sir, Dr. Prashant Shugra, Dr. Sanjay Singh, Dr. Rajana Tripathi. And if I'm forgetting something, sir, please pardon me. And I would like to say thanks to all of you. And for technical support, basically, I give my thanks on the behalf of the whole department to one of the research scholars of our department, Tripathi Mishra, who is always there to support us technically in each Saturday program. And I really appreciate the effort and cooperation of all the office staff members who not only join each and every Saturday seminar but also listen to everyone so carefully. And after all, last but certainly not the least, are the scholars
research scholars and students of our department, and some students from other departments in other universities. I say thanks to each and everyone that you all are truly like responsible to make such events successful. So thank you so much to one and all, and over to you, Priyanka ma'am. Thank you so much. लंच तो करा रही हैं कहाँ? Sorry sir, there is no such arrangement in Saturday seminar. Thank you sir. You all can have a cup of coffee, lunch in your home. तो guest house जा रहे हैं, मिल जाएगा ठीक है. बहुत अच्छा लगा. So with the permission of chair and our HOD, now I would like to end this session of today. Thank you all for joining us today. It was really a great pleasure to have you all here. Thank you so much. Thank you everybody. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Take care.